And I really want to welcome all the dignitaries and the faith leaders who have joined us today. Thank you so much for all your efforts in coming together to put this collective fight for addressing stigma and discrimination. Particularly, we are seeing which is emerging still in many parts of the country, and which we have taken note of together with the Government of India and other partners. And we are trying to undertake many activities to stem and reduce the stigma against COVID-affected families, those who are having to go on quarantine, people who are even recovering and coming back to their houses. We are also finding stigma still emerging in many places, which is linked to the essential healthcare providers, the doctors, nurses, and those on the front line. So our messages from the World Health Organization today are as follows. First message is that this disease does not, can happen to anyone of any age, and therefore everyone needs to follow due precautions. Many people think that they are young and they'll be able to fight it off, etc. But the advice from our side is please ensure that everyone, whatever age that you may be, needs to follow the due precautions. And when we talk about due precautions, we talk about COVID appropriate behaviors. The COVID appropriate behaviors include, of course, the social distancing, keeping that necessary distance, going out only when it's really necessary, restricting the number of activities that you may need to have. Protect the most vulnerable, the elderly, those with chronic conditions, those who are immunocompromised and maybe having other ailments, especially heart, lung diseases, chronic diseases, kidney diseases. Make sure that you follow the necessary steps of hand washing and do it consistently and frequently. We talk about the steps of hand hygiene. Everybody needs to know how to carry out hand hygiene and to make sure that there is no let up when it comes to hand hygiene. It has to be practiced with due diligence. Every time you step out, you have to make sure that you carry your sanitizer, other materials with you. Wear your face cover when you go out, restrict as much as possible the activities that you need to carry out. And although there is now unlock in most of the country, still we are finding that people forget. There is a lot of laxity, there is low threat perception. People think that, they are just meeting their friends and family. There is no need for the necessary precautions because they are with people they know and people who don't have symptoms. But we also know that in some cases, people can be asymptomatic and still be shedding the virus. So please make sure that you follow all the necessary precautions every time. It's important to also understand that those who are facing the stigma find it difficult to come forward and report even if they have symptoms. So in some cases, we are finding that people, even if they have symptoms, there is delay in seeking healthcare because they think, what will the neighbors say? What will other family members say? Everybody is going to ostracize against me. So all this leads to the hidden burden of disease, as we call, and people coming to the health facilities late, which is not a good sign. It impacts the overall outcomes linked to the disease. So it's really important that everyone knows that what the symptoms are, and that if you do have symptoms, please come forward. There are toll-free helplines available from the Ministry of Health, 1075 and others. Make use of these information and guide those who may be having symptoms, especially to all the faith leaders who have joined us today. In your networks, please share all the important messages. Emphasize that everyone has a role to play in the collective fight against COVID-19. This is a collective responsibility. We are talking about solidarity. We are talking about social cohesion. We are talking about mindfulness. We're talking about cutting down the stress in our lives, working on the immunity. We're talking about all of these things when we talk about the collective response against COVID-19. As we understand, till there's such time as we have a vaccine and specific drugs that are available to fight against COVID-19. The social vaccine is the only vaccine we have. And the social vaccine means that every citizen is informed about his or her duties and follows them
every time that they need to. So it's very important that we share all these messages. One more message I want to share is that a lot of information still circulating on WhatsApp, some of the other social media may not be factually correct. So please refer to the credible sources of information. And when we talk about credible sources of information, we mean the Ministry of Health website, WHO website. If you think the information that you've received on your phone is not correct, make sure that you do not forward it. Because we, in many cases, what we are finding is that misinformation misguides the overall response to the disease and therefore contributes to, you know, furthering of rumors, misinformation about this disease, and that is what we need to stem. I thank other UN partners also who have joined today. And this is an agenda that we've been fighting together with all the partners, civil society, NGOs, those who are the collective voice of the society. In all the diseases that we have managed to eliminate and eradicate from the country, the role of faith leaders has been absolutely critical, including in polio response. Here again, we need the support of the faith leaders for two reasons. First, that people rely on you for credible and honest advice. A lot of people join the faith networks because this is the time when there is fear, uncertainty. The reliance on spirituality and our deep spiritual values of our country also ensure that we can reach out to our faith leaders for further sharing of all these messages, and also putting, you know, joining hands with us, the public health community, in ensuring that we are able to reach everyone, we are able to reach the last mile, and certainly reach those that are most vulnerable and those which are marginalized sections of our society. So that is the message that I have from you, from the World Health Organization today. And I thank the efforts of all our wonderful faith leaders who are, from the beginning of this pandemic, playing such a vital and such a wonderful role in connecting to all the people, because even in the lockdowns, we have seen that the spiritual voices can never be drowned. The spirituality in our country is very strong. It is ingrained in our moral fabric. So techniques like yoga, mindfulness, prayers also help reduce the mental stress and depression, which we are also seeing emerge as a side effect of the pandemic. In many cases, we have found that people, you know, it has been also having an impact. The pandemic has also had an impact on the mental and emotional and psychosocial well-being of people. And when I talk about mental health, I want to make a special mention of our youth, because the youth are very vulnerable, especially in this kind of period when schools and educational institutions are shut. They cannot play outside as they used to. These are the groups we need to guide in particular, so that the youth behavior influences the behavior of the entire nation. So let us come together as a society and make sure that all of us contribute very actively and in a very meaningful manner, are able to address the physical health, but also the social and emotional health of those who are connected to us, those with those we can have a greater impact. So over the last couple of months and weeks, we have addressed many different faith leaders, many different people of different walks of life, radio jockeys, those behind ones, another telecallers, NGOs, civil society, many other groups are coming together. We also want that private sector should come forward in a big way to address the fight against COVID-19, because as workplaces open up, economic activities picks up everywhere. We want to ensure that workplaces are also made suitable for people to come back to work, and that there are strict policies. If somebody is sick, they should stay at home. If somebody has symptoms, quarantine yourself, make sure that you seek the relevant healthcare at the right time. If somebody is sick in the house, everybody should not start attending to the sick person, only one caregiver. So these are some of the basic precautions we need to follow at all times
to ensure that we'll be able to get ahead of this virus. So thank you all, and also thank Manish from World Vision for moderating the session. And of course, Fear India for putting up this webinar together and bringing together all the wonderful faith leaders. I look forward to hearing from you all and understanding from you. We have also seen that when there's somebody dies in the household, what an impact it can have and how people react in many different ways, sometimes due to fear and ignorance. So the more we can dispel the myths and misinformation about this disease and the virus, the better we stand in collective fight against COVID-19. So thank you so much for this opportunity to talk to you today. And I also thank the efforts of the state health departments in the state of West Bengal, and also all the other line ministries who have contributed in the fight against COVID-19. We know this is not yet over, but only when we work together in tandem, in synchronized with each other, understanding the role, we really need more kindness, more solidarity at this point. We need to show empathy towards those that are getting affected. We need to ensure that those who need help are able to find the help. We also have mental health and psychosocial support helplines available from the Ministry of Health, run by the institution called NIMHANS. And we want to make sure that everybody has access to all these resources, so that if somebody needs these are made available well in time. So as I said in the beginning, that let us fight together against preventing stigma. Let us find every opportunity to celebrate the role of the frontline providers, our essential healthcare workers, sanitation workers, police personnel, those who have gone beyond the call of duty to make sure that everyone else is kept safe. Let us celebrate these COVID warriors and these COVID champions, and also in every message, emphasize the need for society to ensure that we work in close partnership with all these people. These are our army fighting against COVID-19. And let us strengthen their morale and thereby strengthen the overall response to the COVID-19. So with that, I'll close and thank you for the opportunity. Thank you, Ritu ma'am, for these informative messages and for addressing our panelists as well as our audience. We really appreciate it. So as we are trying to make this session as interactive as possible, I would request all the audience members to write down their questions in the chat box. The questions will be taken up at the end of the session. And also would like to request all the faith leaders to kindly respect the time limit so that everyone has the opportunity to put their thought across. Now, I would request Mr. Manish Lal from World Vision India to moderate the deliberations and thoughts of all our eminent faith leaders moving forward. Over to you, sir. Thank you. Thank you, Shri Kanya ji. Thank you very much. Aur, Dr. Ritu ka bhi bahut bahut dhanyawad. Unhone bahut sari baaton ki jankari hume di. Aur unhone bataya ki kis tarah se humare jo dharm guru hain, wo samaj mein ek bahut ahem sthan rakhte hain aur ek ahem role अदा कर सकते हैं जब बात होती है कि कैसे हम एकता और आशा की बातों को लोगों के बीच में लेकर जाएं। सो आज की जो हमारी चर्चा होगी मुख्य रूप से वो इसी विषय के इर्द गिर्द होगी, जहां पर हम बात करेंगे कि समाज में एकता की भावना को बनाकर रखने के लिए हमारे जो धर्म गुरु हैं उनका क्या स्थान है, उनका क्या महत्व है, और किस तरह से वो ये जो अभी स्टिग्मा के बारे में हमने सुना, भेदभाव डिस्क्रिमिनेशन के बारे में सुना, उसको उनको रोकने के लिए धर्म गुरु या हमारे धार्मिक संस्थाएं जो हैं वो एक कैसे अहम स्थान या उनका क्या, वो किस प्रकार से लोगों के बीच में जागरूकता पहुंचा सकते हैं, तो उन विषयों के बारे में आज हम सुनेंगे। और खास और COVID-19 से जुड़े हुए और भी जो मुद्दे हैं, जहां तक हम बात करते हैं कि स्टिग्मा के बारे में हम बात करेंगे कि कैसे फ्रंटलाइन जो हमारे वर्कर्स हैं उनके बीच में हम कैसे हैंड वॉशिंग की प्रैक्टिसेस को हम लेकर जाएं। ऐसे बहुत सारे विषय हैं जिनके बारे में आज हम बातचीत करेंगे,
और जैसे श्री कन्या जी ने कहा कि अगर आपके पास कोई भी सवाल है, आप हमारे पैनलिस्ट से पूछना चाहते हैं, तो आप अपने सवालों को चैट बॉक्स में आप अपने सवालों को डाल सकते हैं, तो हम कोशिश करेंगे कि आपके सवालों को लेकर उसका उत्तर हम आपको दे सकें। सो एक बार फिर से आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है, और मैं आप सबों का अभिनंदन करना चाहता हूँ इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। और मैं आशा करता हूँ कि आज की ये जो हमारी मीटिंग है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण होगी हमारे लिए। बहुत सारी जानकारियों को आज हम सीखेंगे, और आपका सहयोग हम चाहते हैं। और हमारे साथ जुड़ने के लिए एक बार फिर से आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। स्पीड इंडिया का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि इस प्रकार का कार्यक्रम उन्होंने वेस्ट बंगाल के लिए हमारे लिए आयोजित किया। सो कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं, और सबसे पहले मैं आमंत्रित करना चाहूँगा हमारे आदरणीय वेनरेबल डॉक्टर अरुण ज्योति भिकू जी को, जो कि डायरेक्टर ऑफ टोलीगंज बुद्धा समूह के हैं। और मैं चाहूँगा कि वो उनका जो विषय है वो है कि किस प्रकार से मनोसामाजिक बातों के ऊपर हम लोग एकजुट होकर, या धर्म गुरुओं का या धार्मिक संस्थाओं का क्या योगदान हो सकता है, या धर्म का क्या योगदान हो सकता है। आर्थिक सुविधाओं से हटकर जब वो हमसे बातचीत करेंगे, तो उनका जो मुख्य फोकस होगा वो है कि मनोसामाजिक बातों की ओर हम कैसे ध्यान दें, कैसे अंतरात्मा या अंतर शक्ति को हम मजबूत कर सकते हैं, कैसे सकारात्मक सोच को हम लेकर आ सकते हैं। सो जो समय दिया गया है सर, आप अपने समय का ध्यान रखते हुए मैं आपको आगे का समय देना चाहूंगा। सो ओवर टू यू सर, डॉक्टर अरुण ज्योति जी। गुड मॉर्निंग टू ऑल। प्लीज बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, आरोग्य परमलाभ संतुष्टि परमं धनं विश्वास परमायाति निभानं परमं सुखं। मैं बांग्ला में बोल सकता पर সকল ভক্তদের পক্ষ থেকে, যারা আজকে সকল ধর্মগুরুরা আছেন, শ্রদ্ধেয় ধর্মগুরুরা, তাদের সকল ধর্মের ধর্মগুরুদের প্রতি আমি বিনম্র শ্রদ্ধা জানাচ্ছি। যারা স্পেয়ার ইন্ডিয়ার সাথে যুক্ত আছেন, বিশেষ করে আমাদের মনীষ জি আমাদের সাথে যোগাযোগ করেছেন, শ্রী কন্যা জি এবং ঋতু সিং জি, তিনি খুব ভালোভাবে আমাদেরকে এক্সপ্লেন করেছেন, তাদের সবাইকে আন্তরিক ধন্যবাদ জানাচ্ছি। যারা অডিয়েন্স আছেন, যারা ভিউয়ার্স আছেন, আমাদের সাথে যুক্ত আছেন, তাদের সকলকে এই প্যান্ডামিক সময়ের শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমরা যারা ধর্মগুরুরা আছি, বিভিন্ন ধর্মের ধর্মগুরুরা, আমাদের মনীষ জি খুব স্পেশাল একটা কথা ক্লিয়ার করে দিয়েছেন যে ফাইন্যান্সিয়াল ব্যাপারটা নয়, কিন্তু মানুষের কিভাবে আত্মনির্ভর হয়ে একটা পজিটিভ ভাবনা নিয়ে, একটা মাইন্ডফুল নিয়ে কিভাবে এই করোনাকে মোকাবেলা করা যায়, তার একটা দিক নির্দেশনা কথা তিনি বলেছেন। আমি গৌতম বুদ্ধের শিষ্য। ভগবান গৌতম বুদ্ধ আমাদেরকে শিক্ষা দিয়েছেন প্রথমত অহিংসা পরম ধর্ম। অহিংসা পরম ধর্ম শুধু একটা সেন্টেন্স নয়, ইয়ে এক প্রবাদ নেই। এই অহিংসা পরম ধর্ম মে আমলোক সাধারণত এক এনার্জি, এক পজিটিভ এনার্জি আমলোক কা মিলতা। ইয়ে পজিটিভ এনার্জি ক্যা হে, আপ জব দূসরা কো প্যার করেগা, সব দূসরা কে বারে মে হো সকতা, দূসরা ধর্ম হো সকতা, দূসরা কাস্ট হো সকতা, দূসরা অর্গানাইজেশন আর দূসরা আদমি, আপ দূসরা কো জব প্যার করেগা, উনকে লিয়ে জব আপকা লাভিং কাইন্ডনেস আয়েগা, তব আপকা বিশ এক পজিটিভ এনার্জি উৎপন্ন হোগা। इसलिए अहिंसा परम धर्म भगवान गौतम बुद्ध का एक बड़ा शिक्षा है। इसका साथ साथ हम लोग देखता ये भगवान बुद्ध ने बोला अत्था दीप बिहारता, जो अभी हमारा प्राइम मिनिस्टर जी ने हर कंट्री में जाकर ये भी बोल रहा अत्था दीप भव, ये अत्यदीप भव इन पाली लैंग्वेज भगवान बुद्ध ने कहा अरे 1000 साल का पहले, ये अत्यदीप भव, ये इसमें हम लोग का ये सेल्फ डिपेंडेंट आत्मनिर्भरशील होना के लिए ये भगवान बुद्ध ने हम लोग का शिक्षा दिया। भगवान बुद्ध ने ये भी बोला हम लोग का हम जो जिसका धर्म का आधार ही हो, हम लोग का
ये डेमोक्रेसी पावर हम लोग का रहना चाहिए, डेमोक्रेटिक पावर हम लोग का रहना चाहिए। इसलिए हमारा बात आपको प्यार होता तो आप एक्सेप्ट करो, प्यार नहीं होता तो सोच दो, ये फेल दो। इसलिए भगवान बुद्ध का बात इतना ग्रहणयोग्यता है। लेकिन अभी ये पैंडेमिक टाइम में हम लोग क्या करूंगा, भगवान बुद्ध हर चीज में पॉजिटिव एनर्जी का बारे में बोला, पॉजिटिवनेस के लिए बोला। हम लोग जब इधर उधर जाता सब खर्च के लिए, हर लाइफ में हर मनुष्य का लाइफ में हम लोग का जी धर्मगुरु हो, ये पॉलिटिकल लीडर हो, ये स्पिरिचुअल लीडर हो, ये कोई साधारण आम आदमी हो, हर आदमी का लाइफ में ये प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम रहेगा। ये प्रॉब्लम के साथ हम लोग का जीना पड़ेगा, इसमें कोई दुविधा नहीं है। इसलिए हम लोग का ये काम करने पड़ेगा, एक पॉजिटिव एनर्जी हम लोग का रह सके। अभी फरवरी मार्च से शुरू होकर हमारे इंडिया में कोरोना या कोविड 19 का लेकर हम लोग जितना परेशान हुआ, ये एक हमारा लाइफ का, ये हमारा ये लाइफ अंग है, ये हम लोग का लाइफ ऑफ पार्ट ऑफ लाइफ, ये हम लोग का समझना पड़ेगा पहले। इसलिए हम एक अरुण ज्योति बिक्कू, मैंने भी कोरोना अफेक्टेड हुआ, कोविड 19 अफेक्टेड हुआ। मैंने 14 अक्टूबर में मेरा पॉजिटिव आया, हॉस्पिटल में भर्ती हुआ, और 24 नवंबर अक्टूबर में मेरा नेगेटिव हुआ, मैं मोनेस्ट्री में आया। तो ये कोविड पॉजिटिव हर आदमी का लाइफ में आ सकता, ये बात है। कोविड पॉजिटिव हम लोग के पास नहीं आएगा, हम लोग इन्वाइट नहीं करूंगा। तो हम लोग जो आदमी है, हम लोग कोविड पॉजिटिव को इन्वाइट करके हमारा बॉडी में ले नहीं आऊंगा तो कोविड पॉजिटिव नहीं आएगा। हमारे ऋतु सिंह जी ने जैसे बोला, हम लोग ये रूल मेंटेन करूंगा तो हम लोग का लाइफ में नहीं आएगा। लेकिन हम लोग का धर्म गुरु है, हर पूजा में जाना पड़ता है, ऑर्गेनाइजेशन में जाना पड़ता। हमारे इसका पहले हमारा ऋतु का बात जो जिन्होंने बोला, हम लोग कोशिश कर रहा धर्म गुरु होकर, ये फाइनेंशियल से लेकर हर आत्मीय को, हमारा डिब्यूटी नहीं, हर धर्म को आत्मीय को और साधारण आम आत्मीय को हम लोग को समझाने के लिए हम लोग हर धर्म गुरु कोशिश कर रहा कि ये पैंडेमिक से कैसे बचा। लेकिन हम लोग पे अफेक्टेड हो गया, ये हमारा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जिन्होंने था सिप था, उन्होंने हर दिन हम लोग का ये मैं पैंडेमिक के बारे में सचेतन रहने के लिए बोला। लेकिन उन्होंने भी ये अफेक्टेड हुआ, कोविड पॉजिटिव अफेक्टेड हुआ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का सिप। तो इसलिए ये हो सकता, ये कोविड पॉजिटिव हम लोग का लाइफ में हो सकता है। जिसका कोमोबिडिटी है उनका और भी ज्यादा उनका सचेतन होना पड़ेगा, और भी ज्यादा उनको सजग रहना पड़ेगा, और जल्दी से जल्दी अस्पताल या क्लिनिक में एडमिट होना पड़ेगा जो कोमोबिडिटी के साथ कोविड पॉजिटिव होगा। और हम लोग हमारा हम जैसे है, हम लोग का कोई कोमोबिडिटी नहीं है तो हम लोग का कोविड पॉजिटिव हुआ तो, लेकिन हम लोग पहले तो ये तो जब हम लोग 14 अक्टूबर हम पॉजिटिव आया तब तो मैंने बोल सकता था ये मैं अर्थात पॉजिटिव का बारे में अर्थात कोई हम लोग का इतना कोई क्या बोला उसका हमार को प्रकार एरकम को ছিল না একটা সিমটম আমার তেমন ধরা পড়েনি, কিন্তু তারপরেও একটা আমি একজন কোভিড পজিটিভ ডেড বডির সংস্পর্শে গিয়েছিলাম, তাই টেস্ট করেছিলাম, আমি এটা অর্থাৎ কোভিড পজিটিভ হয়েছিলাম। কিন্তু এটা ঠিক কথা যে আমাদের এটাই বুঝতে হবে যে কোভিড পজিটিভ এটা একটা আমাদের জীবনের একটা বর্তমান একটা পার্ট, এটার সাথে আমাদের বাঁচতে হবে। আমাদের ট্রেন মেট্রো সব কুল দিয়া, অফিস কুল দিয়া, সব কুল জিনে কে লিয়ে কাম করনে পড় রা। हम लोग पुजारी है, हम लोग को पूजा करने के लिए जाना पड़ रहा। हमारा मौलाना साहब है, उनको नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद जाना पड़ रहा, अर्थात ये आजान देना पड़ रहा। यह हमारा जो स्वामी जी है उनके स्कूल चलाना पड़ रहा, ये पूजा करना पड़ रहा, ये मिशनरी काम करना पड़ रहा। हमारा जो क्रिश्चियन फादर है, हम लोग सबको पूजा अर्चना ये में अर्थात सामाजिक सोशल रिलीजियस कार्यक्रम में जाना पड़ रहा। तो इसलिए हम लोग का साथ साथ सब आत्मीय को ये सजग रहना पड़ेगा, पॉजिटिव रहना पड़ेगा जे हम लोग ये कोविड से कैसे बच सकता। कोविड आएगा, हाँ आ सकता हमारा लाइफ में, हमारे बॉडी में कोविड पॉजिटिव हो सकता, लेकिन हम लोग का कोई नेगेटिव सोच नहीं आना चाहिए। नहीं कोविड हो गया मैं मर जाऊंगा, ऐसे नहीं है। कोविड हुआ, एक रोग हुआ हमारा, एक डिजीज आया हमारा शरीर में, तो इसका किससे हम लोग रिकवर करूंगा, ये हम लोग का कोशिश करना पड़ेगा, रिकवर के लिए कोशिश करना पड़ेगा। रोग कैसे आया, ये पॉजिटिव कैसे आया, कहाँ से आया, कौन दिया, किस किस के पास गया, ये समझ ये इतना चिंता करने का या दुविधा में पड़ने का जरूरत नहीं है। कोविड आया तो हम लोग का जो लेना पड़ेगा, हम लोग कोई सिम्टम है तो ज्वर है तो या फीवर है तो पैरासिटामोल लेना पड़ेगा, कोई डायरिया है तो हम लोग का मेडिसिन लेना पड़ेगा, कफ है तो हम लोग कफ का मेडिसिन लेना पड़ेगा। इसका साथ साथ पॉजिटिव हो गया तो आपको डॉक्टर का सहारा लेना पड़ेगा।
बिल्कुल इसका आपको अर्थात এটাকে আপনারা খুব হালকা ভাবে নেবেন না কারণ কার শরীরে কি রকম কমোডিটি আছে আমরা জানি না অনেকে এই কোভিড এর দ্বারা সত্যিকার অর্থে আমাদের ঋতু সিং জি খুব স্পেশালি বলেছেন যে আমাদের শরীরে খুব এফেক্টেড হয় যায় হার্ট অপারেশন এফেক্টেড হয় যায় কিডনি এফেক্টেড হয়ে যায় ফুসফুস এফেক্টেড হয়ে যায় তাই এটাকে হালকা ভাবে না নিয়ে ডাক্তারের শরণাপন্ন হয়ে ইয়ে হসপিটাল যাকার ডাক্তার কাছে অ্যাডভাইস চেয়ে আমলকে মেডিসিন লেনা পড়ে গা ইসকা সাথ সাথ ইয়ে রোকনা কে লিয়ে জেসে আমলোক কা ধর্মগুরু হে আমরা হর মিটিং মে হর পুজো মে হর সোশ্যাল পলিটিক্যাল আমরা গভর্নমেন্ট কা অর্গানাইজেশন অর্থাৎ কোই মিটিং মে আমরা হর টাইম ইসকা বাড়ি মে অর্থাৎ ইয়ে সজাগ করকে আমলোক আ রা তো আমলোক কোশিশ কর রা যো ধর্মগুরু হে হর ধর্মগুরু আমলোক কোশিশ কর রা আর এই প্যান্ডেমিক টাইম মে আমলোক অর অর্থাৎ হর আত্মিক কা সাত্তা আর মে তো আমরা টালিগঞ্জ বুদ্ধিস্ট মনাস্টারি কা তরফ ছে হর আত্মিকা অ্যাকাউন্ট মে অর্থাৎ রুপিয়া দিয়া আর হর জায়গা জায়গা যাকার আমলোক রিলিফ দিয়া ইয়া আমরা বুদ্ধিস্ট কা তরফ নেই আমরা রামকৃষ্ণ মিশন ছে আমরা বাসেবা সংঘ ছে আমরা মৌলানা সাহেব অর্থাৎ ইয়া অর্গানাইজেশন ছে পাদার লোক সার ছে সব লোক আমরা কোশিশ কিয়া লেকিন আমলোক কা বাসনা পড়েগা আমলোক কা জিন্দগি জিনা পড়েগা ইয়ে জিন্দগি জিনা কে লিয়ে আমলোক কা और भी सचेतन रहना पड़ेगा और भी पॉजिटिवनेस हम लोग का जरूरत है एक बात हर काम में पॉजिटिवनेस हम लोग का जरूरत है ये पॉजिटिव में आता हम लोग का दुर्गा पूजा हुआ काली पूजा चल गया काली पूजा दुर्गा पूजा के बाद अभी जगत पूजा आ रहा तो ये पूजा के साथ साथ हम लोग किया था एक पॉजिटिव पावर है शक्ति भक्ति के साथ एक शक्ति हम लोग का मिलता ये हमारा बाकी बिल्ला जी साहब ने नमाज पढ़ता अजान देता इसके साथ साथ एक पॉजिटिव एनर्जी आता क्यों ये धर्म का काम कर रहा ये धर्म का पूजा कर रहा ये ऐसे हम लोग हमारा पादा जी लोग ने सास में गॉड को प्रेयर प्रे करता तो हम लोग को प्रे करता प्रे के साथ क्या क्या था एक पॉजिटिव एनर्जी हम लोग का उत्पन्न होता ये हम लोग का जरूरत है ये पॉजिटिव एनर्जी कोई नेगेटिव नहीं किसी का साथ नेगेटिव नहीं है कोविड पॉजिटिव हम लोग का हुआ हम लोग संक्रमित हुआ लेकिन हम लोग को इसके कोविड पॉजिटिव से जीना पड़ेगा जीने के लिए हम लोग पॉजिटिव एनर्जी लेना पड़ेगा नहीं अभी मर जाऊंगा अभी ये होगी नहीं ये हम लोग का जब एक घर में आग लग जाएगा क्या करूंगा हम लोग वो आग निभाने के लिए पानी डालना पड़ेगा प्यार पाए बिगड़ को फोन करना पड़ेगा पुलिस को फोन करना पड़ेगा वो काम करूंगा नहीं क्यों आग लगाया कैसे आग लगा ये नहीं है आगे हम लोग का आग रुकना पड़ेगा इस तरफ हम लोग का कोई कोविड पॉजिटिव हुआ तो हम लोग का कोशिश करना पड़ेगा कैसे मैं कोविड नेगेटिव होऊंगा ये फर्स्ट हम लोग का काम इसलिए हम लोग रिकवर करने के लिए हम लोग का अच्छा खाना लेना पड़ेगा अच्छा प्रेयर करना पड़ेगा मेडिटेशन करना पड़ेगा मेडिटेशन के साथ साथ एक शक्ति एक पॉजिटिव एनर्जी हम लोग को उत्पन्न होता है मेडिटेशन का साथ साथ मेडिटेशन हो सकता योगा हो सकता ये जिक्र हो सकता लेकिन ये साथ साथ हम लोग का एक पॉजिटिव एनर्जी आता ये पॉजिटिव एनर्जी हम लोग का जरूरत है पॉजिटिव एनर्जी हम लोग का तब रहेगा जब हम लोग धार्मिक बनूंगा हम लोग धार्मिक नहीं बनूंगा आस्था आत्मी नहीं बनूंगा तो हम लोग का पॉजिटिव एनर्जी नहीं आएगा तो हम लोग पॉजिटिव एनर्जी के लिए अर्थात हम लोग सबका साथ प्यार बांटना पड़ेगा सबका साथ मिलकर रहना पड़ेगा सब ये कोई हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन बुद्धिस्ट जैन सिख पारसी नहीं हम लोग एक इंसान है इंसान का तरफ हम लोग जीना पड़ेगा हम लोग मंदिर में पूजा करूंगा तब हम लोग पुजारी है उन्होंने नमाज पढ़ेगा उन्होंने मौलाना है उन्होंने सास में प्रे करेगा फादर है लेकिन हम लोग जब एक साथ आऊंगा जे ये कोई कार्यक्रम हो सकता है पॉलिटिकली ऑर्गेनाइजेशनली ये सोशली रिलीजियसली हम लोग एक आत्मी है वो हम लोग इंसान और इंसानियत है असल धर्म इंसानियत नहीं है तो कोई धर्म नहीं होगा तो इंसान बनो तो अपना से एक पॉजिटिव एनवायरमेंट हम लोग को उत्पन्न होगा ये पॉजिटिवनेस भगवान बुद्ध हम लोग सिखाया ये आपका दीपा बाबा जो अपना लाइफ अपनों को जीने पड़ेगा इसलिए अपना ये पॉजिटिव एनर्जी लाने पड़ेगा और हर काम में पॉजिटिव लेकर चलो देखो आपको पता जॉय हो गए मंगल हो गए कल्याण हो गए तो बाद में हो सकता है कोई टाइम मिलेगा तो फिर आऊंगा तो आप जो जो है अभी सबको मेरा शुभकामनाएं है बाबा तो सब मंगलम बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर अरुण जी बहुत बहुत अरुण ज्योति जी का बहुत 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 ही खास जानकारी उन्होंने हमें दी उन्होंने कहा कि वी मस्ट लर्न टू बी सेल्फ डिपेंडेंट उन्होंने कहा कि लेट अस यूज द पावर ऑफ मेडिटेशन बिकॉज द मेडिटेशन विल लीड अस टू गेन द पॉजिटिविटी द एनर्जी ऑफ पॉजिटिविटी परिस्थितियाँ क्यों कितनी कठिन क्यों ना हो लेकिन हम सकारात्मक बने रहें हम निराश ना हो और जब तक एक व्यक्ति सकारात्मक बना रहेगा उसके पास वो ताकत होगी कि वो किसी भी परिस्थिति का सामना कर सकता है सो डॉक्टर अरुण ज्योति जी आप बहुत ही अच्छी तरीके से हमारे पार्टिसिपेंट्स को इन जानकारियों को आपने दिया आपके इन
अनमोल वचनों के लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ. थैंक यू वेरी मच. आइए हम आगे चलते हैं और अब हम इनवाइट करना चाहेंगे हमारे बीच में हमारे आदरणीय स्वामी शस्त्र नंदा जी हैं जो कि प्रिंसिपल ऑफ रामकृष्ण मिशन रेसिडेंशियल कॉलेज नरेंद्रपुर कोलकाता से जुड़े हुए हैं. इस कार्यक्रम में मैं उनका स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ. सर वेलकम टू दिस प्रोग्राम. थैंक यू वेरी मच सर. और उनका जो विषय है वो ये है कि फ्रंट लाइन में जो हमारे कार्यकर्ता हैं, चाहे एनजीओ से जुड़े हुए हों, सीएसओ से जुड़े हुए हों या फिर धार्मिक संस्थाओं से जुड़े हुए क्यों ना हो, उनके बीच में हम COVID-19 से जुड़ी हुई सुरक्षा की जानकारियों को कैसे पहुंचा सकते हैं और खासकर ये नॉन डिस्क्रिमिनेशन विद पीपल, ये जो खासकर हम बात करेंगे कि जो भेदभाव की भावना आज हम देख रहे हैं समाज में उत्पन्न हो गई है, खासकर उन लोगों से जो कोविड से पीड़ित थे या फिर अस्पतालों में काम करते हैं, तो इसको दूर करने के लिए हमारा क्या योगदान हो सकता है, इस विषय के ऊपर वो अपने विचारों को व्यक्त करेंगे. सो ओवर टू यू स्वामी जी. नमस्ते. एम आई ऑडिबल टू यू? यस सर. यस यू आर ऑडिबल सर. माय हार्टफेल्ट थैंक्स टू ऑल द डिग्निटरीज, स्पेशली द एमिनेंट फेथ लीडर्स एंड ऑल्सो द ऑर्गेनाइजर्स ऑफ द सेशन. On behalf of Ramakrishna Math and Ramakrishna Mission, I am here today to share my opinion, share my humble views with you in the midst of this COVID-19 pandemic. Understandably true that this COVID-19 pandemic has changed the lifestyle of the entire humanity. At the same time, it has created a fear psychosis amongst the people, be affected or non-affected, be common people or expert ones, be highly educated intellectuals or the common runners. But at the same time, we should not forget to note the fact that the history of civilization has witnessed in its long journey a number of such crises where many of our forefathers have lost their lives. Many of them struggled to survive. Despite different unfortunate losses, it is true at the end of the game that the civilization has won the battle. The humanity has defeated the crisis. How? Because it has never lost its self-respect. It has never lost its faith, its dependence on the co-runners, their colleagues, their friends. So when this COVID-19 has attacked this ultra-modern, new globalized civilization, we, the people who are facing the crisis today, to us, we should ask the question, how should we live our life? Swami Vivekananda told once, strength is life, weakness is death. Out of this weakness comes the fear. As I am weak, so I am not able to face the truth. So I am not able to face the reality. The reality is the pandemic is going on. The reality is, amidst the pandemic, the life will go on.
the reality is, despite the harsh harping of pandemic, our friends are fighting like anything. Our physicians, our health staff, our administrative members, everyone, they are the front runners, but they are fighting. For whom? Only for themselves? No. Only for their families? No. For the sake of the humanity. Thus, the humanity has proved that man lives not for himself, but for others. So here comes the strength. If we don't believe on this particular axiom that service, in the process of this service, we will find the newer ways of living our life. In serving the destitutes, in serving the sick people, even if we lose our life, even at the cost of our life, if we serve the people, if we serve the sick ones, then the humanity will survive. Our health staff members, our administrative staff members, everyone who are fighting with this pandemic, they have proved that the servitude, the service, is the best thing that the humanity has ever discovered on this planet in its journey. And that is the greatest bondage in human life. So, we the people who are at the backstage, for whom these forerunners are spending their moments of life, are risking their everyday sunrise to sunset, for them, we have also the responsibility. What can we pay them? Government is paying them the salary. Family people are there. They are paying them the love and affection. What can we pay them? We can tell them, we are with you. How? Because you are the fighters, but we are backing you. The same people, you and me, within you and me, the same pure consciousness, the Upanishadic Atman is there. So naturally, this is the greatest message for everyone, that there should be no discrimination. Why this discrimination should be there? Because in everyone, the same pure consciousness, the same God is residing. How can I discriminate between a COVID attack and non-COVID attack? Especially, there should be no stigma in the society. And to wipe out this stigma, we should spread the message of this Upanishadic law that in every human being, there is the same God residing. And he is calling, that Atman is calling, that pure consciousness is calling every one of us. Let us dedicate our lives to save others, for the welfare of others. If we are not the doctors, if we are not the police people, if we are not the scavengers, yes, we are here to serve those people who are serving these physicians. Ramakrishna Math, Belur Math, opened their guest houses for these physicians only to give them this, to provide them with this respect that they are the forerunners. They are the gods in this new demonic battle. So let us pray that all our fighters, these health workers, the administrative people, the scavengers, all of them,
we should live for them. We should encourage them. We should pay respect to them. We should remember that in them lies the greatest godliness, and that godliness is the most powerful, the most remarkable treasure on this earth for this humanity. Thank you. Namaskar. Thank you. Thank you, Swamiji. Bahut bahut dhanyawad. Thank you very much. और आपके recommendations के लिए, आपके सुझावों के लिए, और आपने कहा कि किस तरह से हमें अपना योगदान देना है, हमें उनका सपोर्ट बनना है, और ये नहीं कि हम कि हम उन पर किसी बातों को हम रखें, या लेकिन हम जो लोग जो फ्रंट लाइन में नहीं हैं, या वे लोग जो बैक स्टेज में हैं, उनका क्या योगदान है, इन सारी बातों को बताने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू वेरी मच. सो हम अपने कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं, और हम अब आमंत्रित करना चाहेंगे हमारे बीच में वेनरेबल सुमना पाल जी हैं, जो कि चेयरमैन है बोधि निधि सोशल वेलफेयर कल्चर एसोसिएशन से. अगर वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो मैं उनको आमंत्रित करना चाहूंगा. सॉरी टू इंटरप्ट मिस्टर मनीष, ही विल जॉइन अस शॉर्टली, सो वी कैन कंटिन्यू. ओके ओके, ठीक है. तो जब हमारे साथ जुड़ जाएंगे तो हम उनको मौका देंगे कि अपने विचारों को हमारे साथ शेयर कर सकते हैं. आगे बढ़ते हैं, और मैं इनवाइट करना चाहूंगा ब्रह्म कुमारी अस्मिता बहन जी को, जो कि ब्रह्म कुमारी कोलकाता से हैं, उनके साथ एसोसिएटेड हैं. सो मैं आपका इस कार्यक्रम में निमंत्रण करता हूँ, आपका स्वागत करता हूँ, आपका अभिनंदन करता हूँ. आप हमारे साथ जुड़े हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद. ओवर टू यू. बहुत बहुत धन्यवाद आपका, ऑर्गेनाइजर्स का, और आज सभी जो हमारे बहुत बहुत सम्माननीय सदस्य इस मीटिंग में जुड़े हैं. और एक कलेक्टिव फाइट, बहुत सुंदर वर्ड यूज किया था कोविड के अगेंस्ट, और उसके जो सारे दुष्प्रभाव हैं उनके विरुद्ध हम सब जो मिले हैं, ये अपने आप में ये कितनी सुंदर ब्लेसिंग है कि हम मिले हैं. जितने भी हम दुष्परिणाम देखते हैं, वी हैव सम थिंग्स टू थैंक फॉर. कोविड ने हमको याद दिलाया है कि हम सभी इंटरकनेक्टेड हैं. दुनिया में कहां से बीमारी शुरू हुई और कहां से कहां फैल गई, मेरे पड़ोस में कैसे पहुंच गई, जहां से स्टार्ट हुई थी वहां से लेकर यहाँ तक कुछ ना कुछ कनेक्शन तो है. तो हमारा जो ये कनेक्शन है, इंटरकनेक्शन, ये अगर कोई नेगेटिविटी को फैला सकता है तो पॉजिटिविटी को भी तो फैला सकता है. सो इट्स अ ब्यूटिफुल रिमाइंडर, लेट अस यूज दिस कनेक्टिविटी, आवर कनेक्शंस, टू बी मोर पॉजिटिव, टू बी मोर स्ट्रॉन्ग. क्योंकि ये समय ऐसा है जब फिजिकल डिस्टेंसिंग तो मेंटेन करना पड़ता ही है, बिकॉज प्रिवेंशन इज ऑलवेज बेटर देन क्योर. और हमने सुना कि नो वन इज एग्जेम्प्ट, इस बीमारी से किसी को एग्जेम्पशन नहीं मिला हुआ है. ऐसे नहीं कि भगवान हमारे साथ है तो हमें कुछ नहीं होगा, हम रोज भगवान को प्रे करते हैं हमें कुछ नहीं होगा, ऐसा तो है नहीं. और इसीलिए कहते हैं हैव फेथ इन गॉड बट lock your car. Have faith in God, but lock your car. There's a very thin line. Careless or carefree banne mein. Wo thin line hai careful. Ek bahut sundar shabd hai jo hum English mein jante hain. Wo hai attention. Kehte hain agar aap अपने जीवन से टेंशन को दूर करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ एक अल्फाबेट की जरूरत है, और वो है ए. जस्ट ऐड ए टू टेंशन एंड दैट इज बी अटेंटिव. तो अटेंशन से टेंशन दूर होगा. तो अगर हम थोड़ा सा ध्यान रखें, फिजिकल डिस्टेंसिंग, लेट्स नॉट कॉल इट सोशल डिस्टेंसिंग,
we can be very, very spiritually interconnected, connected, spiritually very close, morally very close to each other. क्योंकि कहते हैं कि साथ वो नहीं होते हैं जो सेल्फी में साथ दिखाई देते हैं, जो किसी फोटोग्राफ में या पिक्चर में साथ दिखाई देते हैं वो साथ नहीं होते हैं, साथ वो होते हैं जो हमारी मुश्किल में हमारे साथ होते हैं। तो ये प्रूव हो गया इस बार, जो सभी कोई भी धर्म के हों, कोई भी फेथ के हों, कैसे एक दूसरे की मुश्किल में साथ दे रहे हैं कि हम सब एक हैं, हम एक साथ हैं। तो इसीलिए थोड़ा सा हम ध्यान रखें कि ये जो फिजिकल डिस्टेंसिंग है, एक साथ गैदरिंग्स में आ जाते हैं वो हम ना आए। ये बात ठीक है कि गैदरिंग में एक प्रेयर का अलग ही महत्व होता है, एक अलग वाइब्रेशन जनरेट होता है, इसीलिए ग्रुप प्रेयर्स में, ग्रुप गैदरिंग्स जो होते हैं, रिलीजियस मीटिंग्स होती हैं, या कोई भी प्रकार का जो ग्रुप होता है उसमें एक संगठन का बल होता है, इसीलिए ये सिस्टम है, फैमिली दैट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर। लेकिन उसके लिए ये जरूरी नहीं कि हम फिजिकली एक साथ हों। अभी तो इतने अच्छे साइंस के साधन आ गए हैं कि हम साइंस के इन साधनों से भी एक साथ हो सकते हैं, वी कैन बी ऑनलाइन टुगेदर। और अगर हम सेम एक थॉट लेवल मेंटेन कर रहे हैं तो दुनिया के किसी भी कोने में हम हों, हम एक साथ हो जाते हैं, हम कनेक्ट हो सकते हैं, हम वाइब्रेशन से कनेक्ट हो सकते हैं, हमें फिजिकली एक साथ होने की कोई जरूरत नहीं है। सो इस बात को अगर हम समझ कर एक दूसरे की सेफ्टी को और खुद की सेफ्टी को इम्पोर्टेंस देते हुए, उसको प्रायोरिटी देते हुए अगर हम डिसिप्लिन को मानते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, तो बहुत अच्छा। क्योंकि मुझे याद है अभी कुछ दिन पहले हमारे पास एक कपल आए थे, कोई ज़रूरी काम था इसलिए, और बहुत अच्छे से दोनों ने मास्क पहना हुआ था। तो वो कहते हैं कि सिस्टर हम बहुत ज़्यादा ये तो नहीं मानते कि मास्क नहीं पहनने से हमें कुछ तकलीफ होगी, लेकिन हम डिसिप्लिन को रिस्पेक्ट करते हैं। तो अगर ये डिसिप्लिन को हम माने तो ये रिस्पेक्ट, सिर्फ दूसरे को रिस्पेक्ट करना नहीं, कोई भी डिसिप्लिन हो, ये एक हैबिट होती है डिसिप्लिन को मानना या नहीं मानना। अगर हम एक जगह डिसिप्लिन मानते हैं, दूसरी जगह नहीं मानते, ये नहीं हो सकता है। अगर आप डिसिप्लिन को रिस्पेक्ट करने वाले हैं तो हर डिसिप्लिन को रिस्पेक्ट करेंगे, चाहे वो कंट्री की लॉ ऑफ द लैंड की डिसिप्लिन हो या अपने पर्सनल जो सेल्फ कंट्रोल सेल्फ डिसिप्लिन की बात आती है, दे आर ऑल इंटरकनेक्टेड। एक जगह डिसिप्लिन, दूसरी जगह इनडिसिप्लिन, ऐसे नहीं होता है। सो ये वैल्यूज हैं जो ये कोविड हमें सिखा रहा है, डिसिप्लिन है, रिस्पेक्ट है, लव है, शेयरिंग है, केयरिंग है, ये कितनी सुंदर वैल्यूज हैं। सो डिफिकल्टीज लाइफ में आ सकती है, लेकिन डिफिकल्टी के समय इफ़ वी अलाउ आवर बेस्ट टू इमर्ज, हमारे अंदर जो सबसे अच्छी क्वालिटीज हैं, ह्यूमन क्वालिटीज, हमारी जो स्पिरिचुअल वैल्यूज हैं, अगर हम उनको इमर्ज करके हमारी स्ट्रेंथ बना लेते हैं तो डेफिनेटली इस फाइट में हम जीत जाएंगे। और जितने भी डिस्कम्फर्ट्स हैं, ये मास्क पहनना हर समय इज वेरी अनकम्फर्टेबल, आई एग्री, लेकिन अगर हम सच में सोचें तो ये मास्क पहन कर ना हम एक नई लैंग्वेज सीखे हैं जो पहले हमें भूल गई थी। वो लैंग्वेज ये वर्बल लैंग्वेज नहीं, हमारी आईज की लैंग्वेज है। हमारी आईज कुछ बोलती है, उन आईज की तरफ हम देखना भी सीखे हैं। जब सारे फेस से बाकी बातों से हमारा अटेंशन कम हुआ तो आईज हमारी क्या कम्युनिकेट करती हैं? आईज आर द विंडोज ऑफ द सोल, सो लुक इन द आईज, सी द ब्रदर, द स्पिरिचुअल ब्रदर बिहाइंड दोज आईज एंड टॉक टू दैट स्पिरिचुअल ब्रदर। कितना सुंदर ये कम्युनिकेशन है। ये मास्क जब से हमारे चेहरे पर आया है तो हमने ये रियलाइज किया कि हमारा बोलना उतना क्लियर नहीं होता है, सुनाई नहीं देता है सामने वाले को, कम समझ में आता है। तो बोलना थोड़ा सा कम करें, बहुत नेसेसरी है वो बोले, और वो अच्छी तरह से बोले ताकि सामने वाले को समझ में आए, और रियल कम्युनिकेशन जो है वो हमारे थॉट्स का, हमारे आईज का, उसको ज्यादा से ज्यादा यूज करें
और अनमास्क होना है ना, तो अनमास्क हो जाइए। वो अनमास्क के जो फॉल्स मास्क हमने पहन रखे हैं ना, अपने ईगो के मास्क, अपने मैं सो एंड सो हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, ये सारे जो मास्क हमने पहन रखे हैं, इनको हटा दे और जो रियल सेल्फ है उसके साथ कनेक्ट करके, सबके अंदर के जो रियल सेल्फ के साथ एक ऐसा सुंदर कनेक्शन बनाए, एक दूसरे को स्ट्रेंथन करें और फिजिकल डिस्टेंस मेंटेन करते हुए ये याद रखें, लेट अस बी लविंग बट डिटैच्ड, बिकॉज लविंग एंड डिटैच्ड आर सिनोनिम्स। लोग सोचते हैं लविंग एंड अटैच्ड आर सिनोनिम्स, लेकिन नहीं, अटैचमेंट्स हमें नीचे भी गिरा सकती हैं। डिटैच रहते हुए भी हम एक दूसरे को प्यार दे सकते हैं, सच्चा प्यार दे सकते हैं, निस्वार्थ प्यार दे सकते हैं, बिकॉज प्यार ये हमारे अंदर का ओरिजिनल गुण है। तो बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर। आइए हम अपने रियल सेल्फ के साथ कनेक्ट करके सारी दुनिया के साथ एक पॉजिटिव कनेक्शन बनाएं, स्पिरिचुअल क्लोजनेस लाएं उस ऊपर वाले के साथ और वर्ल्ड फैमिली के साथ, और सदा विजयी बने। बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद अस्मिता जी, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बहुत सारी महत्वपूर्ण बातों को आपने बताया, और मैं आशा करता हूँ कि हमारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो नोट डाउन कर रहे होंगे, उन बातों को लिख रहे होंगे, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ही एक प्रिविलेज की बात है कि हमारे साथ इस कार्यक्रम में हमारे आदरणीय अलग अलग स्थानों से हमारे बीच में हमारे आदरणीय धर्म गुरु जुड़े हुए हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण और ऐसी बातों को बता रहे हैं जिनकी कोई कीमत नहीं है। मतलब हम उन्हें उनकी कीमत हम नहीं लगा सकते, इट इज वैल्यूएबल, इट इज प्राइसलेस। तो हम धन्यवाद देना चाहेंगे। और एक बात उन्होंने कहा जो कि मुझे बहुत ही मुझे प्रभावित करी, उन्होंने कहा हैव फेथ इन गॉड बट लॉक योर कार, हैव फेथ इन गॉड बट लॉक योर कार। मैं आशा करता हूँ कि आप सबों ने उनके इस इन बातों से आपने लाभ उठाया होगा। चलिए हम अपने कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं, और हमारे जो अगले स्पीकर हैं मैं उनका परिचय आपसे कराना चाहूंगा। उनका नाम है वेनरेबल सुमनापाल बिकू जी, जो कि चेयरमैन है बोधि निधि सोशल वेलफेयर कल्चरल एसोसिएशन से, और मेंबर गवर्निंग बॉडी है, मेंबर है जो कि वहाँ की गवर्निंग बॉडी है, तो उससे वो जुड़े हुए हैं, उसके साथ वो एसोसिएटेड हैं। और उनका जो विषय, जिस विषय पर वो आज हमसे बातचीत करना चाहेंगे, वो हमें बताएंगे कि किस प्रकार से सरकार के द्वारा जो एडवाइजरी जारी की गई है सुरक्षा के नियमों को लेकर अभी के संदर्भ में, उसका हम कैसे पालन कर सकते हैं और उन जानकारियों को हम कैसे दूसरे लोगों तक पहुंचा सकते हैं। सो ओवर टू यू सुमनापाल जी, ओवर टू यू। हेलो, यस, हेलो, हेलो, यस सर सुना जा रहे, हेलो, मैं सुन सकता हूँ सर, थैंक यू, यस सर, यू आर ऑडिबल, वी कैन हियर यू सर, ओके, आई एम स्टार्टिंग, स्टार्ट कर सकता हूँ मैंने, यस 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 यस, ओवर टू यू, यू कैन स्टार्ट, ओके, थैंक यू, गुड मॉर्निंग ऑल। Today we are here to address and inculcate a resolution on preventing religion-based discrimination and follow the values of peace and harmony. Let us remember the words of Rabindranath Tagore when he says in the religion of man, that which holds the essence of a man is religion. On the basis of that, we may safely opine that the absolute formation of human identity depends upon the peaceful and selfless religious exercise to hold up boastfully one's own religion
is to dabbling the merit of the other religions. If we take a brief survey of the contribution of all religious preachers or leaders, moral and stories that all of them suggested to devote oneself for the cause of humanity. Only through recognition of others, we may recognize ourselves and we get recognized by others. So by causing pain to others, we are threatening our own existence, because violence becomes the biggest violence. Buddha also said, Nahi berani berani sammanti da kudachanam aberana sammanti es dhammo sanantano. It is only through the practice of tolerance and a sense of togetherness that we can transform hatred into harmony. We are no longer in the same world we used to live once. COVID-19 changes the world. As per the guidelines conveyed by the government, scientists, and the doctors, we need to maintain a state of isolation and separation in all social spheres just to prevent the spread of the virus. Having said that, we should follow the instructions to make us safe and to make others secure. We should maintain social distancing with a minimum of 6 feet distance and to materialize it, gatherings in any form must be avoided, whether be a public space or religious place or institutional place, failing which one may cause risk or threat to many lives. Aap log sabko, हम अब सबको मारा धन्यवाद एवं कृतज्ञता व्यक्त करता हूँ. सब सुखी हो, सब सुखी हो, सुखी हो. थैंक यू, धन्यवाद सुमनापाल जी का. धन्यवाद, धन्यवाद आपकी विचारों के लिए. थैंक यू वेरी मच. मैं हम अपने अगले वक्ता को इनवाइट करना चाहेंगे और मैं उनका परिचय आपको देना चाहता हूँ. उनका नाम है श्री मोहम्मद बाकीबिल्ला जी, बाकीबिल्ला हलदार जी, जो कि स्कॉलर है तलपुकरा आरा हाई स्कूल मदरसा कोलकाता से. और उनका जो विषय है वो है कि टू सीक काउंसलिंग एंड सपोर्ट टू अफेक्टेड पॉपुलेशन. जो कोविड 19 से जो लोग जो ग्रसित हुए उनके बीच में किस प्रकार से काउंसलिंग और सपोर्ट को हम दे सकते हैं, उनकी कैसे मदद कर सकते हैं. So, over to you, sir. Mohammad Haldar ji, kya aap tak meri awaaz pahunch rahi hai? Sir, apne aap ko unmute kar dijiye, Bakibillah ji. वो आपकी आवाज सुनाई नहीं दे रहा है. ओके मैम. जी जी. हैप योर मॉडरेटर ओ আজকের যারা এই এত সুন্দর একটা প্রোগ্রামের আয়োজন করেছেন ও আমার শ্রোতা বন্ধু সবাইকে জানাই আন্তরিক শুভেচ্ছা ও প্রীতি ভালোবাসা. আশা করি সবাই ভালো আছেন. তো আজকের এই মুহূর্তে একটা জিনিস সর্বপ্রথম জানতে হবে আমাদেরকে, যে ভাইরাসটা কি. ভাইরাস সম্বন্ধে প্রাথমিক কয়েকটা বিষয় কিন্তু আমাদেরকে প্রথম জানতে হবে. তো আমি আমার বক্তব্যের শুরুতেই সেই ভাইরাস সম্বন্ধে প্রাথমিক কয়েকটা বিষয় আমি আমার শ্রোতা বন্ধু সবাইকে জানাতে চাই. যে সর্বপ্রথম 1796 সালে এডওয়ার্ড জেনারের গবেষণা, একজন বৈজ্ঞানিকের নাম এডওয়ার্ড জেনার, তার গবেষণা থেকে মানুষ সর্বপ্রথম কিন্তু ভাইরাস কথাটি বা ভাইরাস শব্দটি জানতে পেরেছেন. তো তারপরে দীর্ঘ কয়েক বছর পর অর্থাৎ 1940 সালে সম্ভবত মাইক্রোস্কোপের মাধ্যম দিয়ে মানুষ ভাইরাসকে দেখেছে বা ভাইরাসকে তারা চিহ্নিত করেছে.
তো এর দ্বারা আমরা বুঝতে পারলাম যে ভাইরাস খুব একটা সূক্ষ্ম একটা বস্তু, সূক্ষ্ম একটা পদার্থ, যেটা তাহলে একটা পরজীবী, পরজীবী বস্তু বা যেটা আমাদের রোগ সৃষ্টি দেরি আমাদের রোগ সৃষ্টি করে। তো এই ভাইরাস যখন এই ভাইরাসটা কিন্তু জীবনা আবার জড়ও না, জীব ও জড়ের একটা মধ্যবর্তী স্থানে এর অবস্থান। এই ভাইরাস যখন জীব কোষে প্রবেশ করে অর্থাৎ কোনো প্রাণীর শরীরে যখন প্রবেশ করে তখন এই ভাইরাসটা মানে জীবের যে চরিত্র সেটা বহন করে। আবার যখন জীব কোষ থেকে যখন এই ভাইরাসটা বের হয়ে যায় কোনো জড়বস্তুর সংস্পর্শে আসে বা কোনো জড়বস্তুর সঙ্গে লেগে থাকে তখন এই ভাইরাসটা জড়বস্তুর বৈশিষ্ট্য ধারণ করে। অর্থাৎ আমরা বুঝতে পারলাম যে ভাইরাস কিন্তু জীবও না আবার জড়ও না, যখন যে বস্তুর সংস্পর্শে আসে সেরকম সে রূপ ধারণ করে। এই ভাইরাসটা প্রাণীদের মধ্যে প্রবেশ করে নানা রোগ সৃষ্টি করে, যেমন বলা যেতে পারে ইনফ্লুয়েঞ্জা, তারপরে পক্স, মাম্স, পোলিও, হেপাটাইটিস, জলাতঙ্ক, এই সমস্ত বিভিন্ন রোগ কিন্তু বিভিন্ন রকম নানান রকম ভাইরাসের দ্বারা আক্রান্ত হয় মানুষ, এই সমস্ত রোগে আক্রান্ত হয়। তো সবগুলো কিন্তু ভাইরাস গঠিত রোগ। ঠিক তেমনি এই ধরনের এক ভাইরাস সারা বিশ্বের মানুষকে চিন্তিত ও আতঙ্কিত করে রেখেছে। যে ভাইরাসটা নিশ্চয়ই বুঝতে পাচ্ছেন সেই ভাইরাসটার নাম হলো COVID-19 বা করোনা ভাইরাস। যে ভাইরাস যার প্রভাবে আজ সারা বিশ্ব কঠিন পরিস্থিতির মধ্যে দিয়ে যাচ্ছে। এই ভাইরাস 2019 সালে ডিসেম্বর মাসে চীন দেশের উহান শহর থেকে যার উৎপত্তি বা লক্ষ্য করা গিয়েছে সেই চীন দেশ থেকে আস্তে আস্তে ইউরোপ মহাদেশ বা অন্যান্য মহাদেশ বা সারা বিশ্বের সমস্ত দেশে এই ভাইরাসটা কিন্তু আস্তে আস্তে ছড়িয়ে পড়েছে। এই ভাইরাস মানুষ ও পশুকে আক্রান্ত করে, আমাদের যেমন হিউম্যান বা অ্যানিম্যালস মানুষকে অর্থাৎ পশুকেও এই ভাইরাস কিন্তু আক্রমণ করে। তার ফলে কিন্তু আমরা বিভিন্ন রকম সমস্যা জর্জরিত হয়ে যাই। এই ভাইরাস আমাদের অ্যাটাক করলে তার একটা কিছু প্রাথমিক সিমটম বা প্রাথমিক কিছু লক্ষণ পাওয়া যায়। তার মধ্যে উল্লেখ করা যেতে পারে সর্দি, কাশি, জ্বর, শ্বাসকষ্টের একটা সমস্যা ঘটে। এই ভাইরাস আমাদের আক্রান্ত মানে আক্রান্ত হলে আমরা এই সমস্ত প্রাথমিক সিমটমের মাধ্যমে আমরা আক্রান্ত হই। তো আর একটা কথা বলবো, WHO ওয়ার্ল্ড হেলথ অর্গানাইজেশন বিশ্ব স্বাস্থ্য সংস্থা কিন্তু অনেক আগে থেকেই আমাদেরকে সাবধানী বার্তা দিয়েছিলেন। তারা আমাদেরকে অনেকদিন আগে জানিয়ে দিয়েছিলেন যে করোনা একটা মহামারী রূপ ধারণ করতে চলেছে। অতএব আমাদের সেই করোনা থেকে আমাদের সবাইকে সজাগ থাকতে হবে। সেই করোনা থেকে আমাদেরকে বাঁচার জন্য কিছু প্রাথমিক একদম কিছু মানে কিছু বেসিক কাজ আমাদেরকে করতে হবে। যেমন আমাদেরকে কন্টিনিউ আমাদেরকে অনবরত সব সময় কিছু সময় পর পর হাত পা মুখ ভালো করে ধুইতে হবে। যখন আমরা হাত ধুইব সাবান দিয়ে হাতটা ধুইব, প্রায় 20 সেকেন্ড ধরে আমাদেরকে কিন্তু মোটামুটি মিনিমাম 20 সেকেন্ড সময় দিয়ে আমাদের হাতগুলো ধুইতে হবে। এবং প্রয়োজন ছাড়া অপ্রয়োজনে আমরা নাক কান চোখ মুখ এইসব জায়গায় হাত দেব না, এইসব জায়গায় আমরা স্পর্শ করব না। অপ্রয়োজন না থাকলে আমরা সহজে বাইরে বের হব না। যদি প্রয়োজনে আমরা বাইরে বের হই তো সেক্ষেত্রে আমাদের সর্বদা কিন্তু মাস্ক অবশ্যই ব্যবহার করতে হবে। এবং যখন আমরা যখন বাড়িতে ফিরব সে সময় কিন্তু আমাদের ওই মাস্ক বা আমাদের পোশাক আশাক সেগুলো কিন্তু পরিষ্কার আবার করতে হবে। আর সবচেয়ে বড় একটা ইম্পর্টেন্ট কথা অনেকেই খেয়াল করে না, অবশ্যই খেয়াল করা উচিত বলে মনে করি আমি, সেটা হলো আমরা যারা চশমা ব্যবহার করি বা যারা মোবাইল ব্যবহার করি এগুলো কিন্তু আমরা কন্টিনিউ বা সবসময় কিন্তু এগুলো পরিষ্কার করি না। এটা কিন্তু খুব বড় একটা আমাদের একটা অবহেলার একটা কাজ বলতে পারেন। তো আমাদের চশমা বা মোবাইল এগুলো কিন্তু আমাদের নিয়মিত পরিষ্কার করতে হবে, কারণ এইসব জায়গায় যদি ভাইরাস আস্থানা নেয় বা এইসব জায়গায় যদি ভাইরাস যদি একটু প্রশ্রয় পেয়ে যায় কিন্তু দীর্ঘদিন এইসব জায়গায় কিন্তু ভাইরাস বেঁচে থাকতে পারে। তারপরে বলবো যাদের জ্বর কাশি আছে বা যাদের এরকম কিছু প্রাথমিক সিমটম আমরা লক্ষ্য করতে পারি তো তাদের থেকে আমরা একটু সবসময় দূরে সরে থাকবো। ঘরের বাইরে যখন বের হবো তখন আমরা মানে সাবধানে চলাফেরা করব। আর সবসময় আমাদের সোশ্যাল ডিস্টেন্সটা কিন্তু অবশ্যই মেনে চলতে হবে,
সে বন্ধু বান্ধব হোক বা কোনো সামাজিক কালচার বা কোনো প্রোগ্রাম হোক, চাই সেটা ধর্মীয় কোনো প্রোগ্রাম, চাই সেটা কোনো রাজনৈতিক প্রোগ্রাম, চাই কোনো সেটা যে কোনো বা বাজারে যদি আমরা কোনো কিছু কেনাকাটা করতেও যদি যাই, সেক্ষেত্রে কিন্তু আমাদের ন্যূনতম 1.5 থেকে 2 মিটার কিন্তু একটা ডিস্টেন্স বজায় রাখতে হবে। তাহলে আমরা কিছু প্রাথমিক দিক দিয়ে আমরা সচেতন এটা আমরা প্রকাশ করতে পারবো। আমার খুব অবাক লাগে যে আমরা দুটো বিষয় খুব মানে আশ্চর্যজনক বিষয়, যখন আমাদের ইন্ডিয়াতে যখন আমাদের ভারতবর্ষে প্রথম করোনার লক্ষণ পাওয়া যায় বা করোনার উপসর্গ বা করোনার রোগী যখন পাওয়া যায়, তখন কিন্তু অধিকাংশ লোক কিন্তু যাদের এই করোনার সিমটম যাদের মধ্যে পাওয়া যাচ্ছে তারা কিন্তু নিজেদেরকে লুকিয়ে রাখত, নিজেদেরকে মানে গোপন রাখতে চেষ্টা করত। এমনও মানে খবরও জানা গিয়েছে যে তারা করোনার হয়তো প্রাথমিক সিমটম পেয়েছে, সে মুহূর্তে তারা লুকিয়ে লুকিয়ে অন্য জায়গায় পালিয়েছে বা আবার জনবিরল যেখানে জনগণের একটা সমাবেশ হয় সেসব জায়গায় সে ঘুরে বেড়িয়েছে, বাজার করেছে বা শপিং মলে গিয়েছে, সিনেমা দেখতে গিয়েছে, এমনও রিপোর্ট আমরা শুনে থাকি। এগুলো কিন্তু খুব একটা আশ্চর্যের বিষয় যে আমার জন্য একটা পুরো সমাজ, একটা পুরো লোকালিটি, একটা পুরো শহর একটা মানে ভাইরাস ছড়িয়ে পড়ছে, সেদিকটা কিন্তু আমরা খুব অবহেলা করি। আর একটা বিষয় যে যখন WHO যখন আমাদেরকে সতর্ক বার্তা দিয়েছিল যে করোনা একটা মহামারী বা একটা বড় বিপর্যয় রূপ নিতে চলেছে, ঠিক সেই সময় আমাদের ভারত সরকারের উদ্যোগে লকডাউন চালু হয়। তো লকডাউনটা আমাদের ভালোর জন্য, আমাদের প্রত্যেকের সেফটির জন্য, আমরা যাতে সুস্থ থাকি সেই জন্য কিন্তু লকডাউনটা চালু হয়েছিল। কিন্তু সেই লকডাউনে খুব আশ্চর্যজনক বিষয় হলো মানুষ সেই লকডাউন আমাদের ভালোর জন্য, কিন্তু সেই লকডাউন আমরা মানছি না। সেই লকডাউন আমাদের ভালোর জন্য পুলিশ সেই লকডাউনটা মানার জন্য পুলিশ লাঠিচার্জ করছে, আমাদের আমাদের উপর বল প্রয়োগ করছে, আমাদেরকে পানিশমেন্ট করছে, অথচ লকডাউনটা আমাদের ভালোরই জন্য, এটা নিজের ভালো নিজেরাই বুঝতে পারলাম না। এটা খুব বড় একটা হতাশাজনক ব্যাপার। তো তারপরে আর একটা জিনিস আমি বলতে চাই যে COVID-19 আমাদের কিন্তু বেশ কয়েকটা শিক্ষা দিয়ে গেছে, বেশ কয়েকটা জিনিসে আমাদেরকে সজাগ করে দিয়ে গেছে। আর তার মধ্যে বলা যেতে পারে যে COVID-19 এর প্রাককালে যখন আমাদের সমস্ত ভারতবর্ষব্যাপী NRC, NRP, CCA এইসব একটা আতঙ্কিত শব্দ সবার মধ্যে একটা আতঙ্ক ছড়িয়েছিল, একটা মানুষ খুব মানে হোপলেস হয়ে পড়েছিল, সেটা কিন্তু তাৎক্ষণিকভাবে কিন্তু বন্ধ হয়ে গেছে। আর যাই সেটা যদি পরে কি হয় সেটা বর্ণ নির্বিশেষে সাম্প্রদায়িক সম্প্রীতি বজায় রেখে সমস্ত ভেদাভেদ ভুলে গিয়ে একসঙ্গে আমাদের কাজ করতে হবে। এই করোনা ভাইরাসের জন্য কিন্তু মানুষের জাতিতে ভেদাভেদ বা সম্প্রীতি যে একটা সম্প্রীতি সম্পর্কটা কিন্তু অনেকটা ভালো হয়েছে। আর আরেকটা বিষয় বলবো, আমরা যারা সচেতন আমাদেরকে কোভিড যোদ্ধা মনে করতে হবে, আমরা যারা শিক্ষিত, আমরা যারা সচেতন, আমরা যারা একটু সোশ্যাল ব্যাপারগুলো যারা একটু বুঝি, সচেতন নাগরিক। হ্যালো, হ্যাঁ স্যার, হ্যাঁ ক্ষমা চাহতা হুম, সরি আপকো বিচ মে आपके पास केवल 2 मिनट का समय बचा हुआ है, तो मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ अपने वक्तव्य को उन्हीं समय में आप संक्षेप में आप प्रस्तुत करें। थैंक यू सर, थैंक यू। बोलते पारी किसे? हेलो जी जी, अब आ रही है आवाज, जी जी आ रही है। তো যাই হোক, আমাদেরকে যদি আমরা যারা সচেতন নাগরিক তারা যদি নিজেরা ভাবে যে আমরা শুধু নিজেরা মুখোশ পরে নিজেদেরকে সামাজিক দূরত্বে রেখে দায়িত্ব শেষ বলে মনে করে নেবো যে এটাই আমার দায়িত্ব যে আমি নিজে মাস্ক পরবো এবং নিজে সোশ্যাল ডিস্টেন্স মানবো, নিজেই ঢুকে থাকবো এবং পড়োশী কার কেমন কি হচ্ছে সেটা আমার দেখার দরকার নেই, যদি এরকম কেউ ভাবি এটা কিন্তু আমাদের খুব বড় ভুল হবে। অবশ্যই আমাদের অন্যদেরকে আমি যেমন দায়িত্ব নিজের জন্য দায়িত্ব নিয়েছি তাদেরকে উৎসাহ দিতে হবে, ঠিক এইভাবে তারাও যেন নিজেদের দায়িত্ব নেয়।
এবং আরেকটা বিষয় অবশ্যই আমি বলবো, শিক্ষিত ব্যক্তিদেরকে একটু গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা নিতে হবে। শুধু আমি বাঁচবো এই চিন্তা ভাবনা করলে হবে না, আমাদের প্রতিবেশকে বাঁচাতে হবে, নইলে কিন্তু প্রতিবেশ মহামারীর ছোবলে পড়লে আপনারও বাঁচা কঠিন হবে, আমাদেরও বাঁচা কঠিন হবে। প্রয়োজনে আমাদের যেটা সোশ্যাল মিডিয়া সেগুলোকে ব্যবহার করতে হবে, যেমন হোয়াটসঅ্যাপ, ফেসবুক, তার বার্তা মানুষকে পৌঁছে দিতে পারবো। যে এলাকায় আক্রান্ত হচ্ছে সেই এলাকায় আমরা যাব না, এবং আমাদের মধ্যে সেই এলাকার ব্যক্তি যদি কেউ আসে তাদেরকে আমরা সহজে প্রবেশ করতে দেবো না, তবে অবশ্য সম্পর্ক বিচ্ছেদ করবো না, মানুষের সঙ্গে সম্পর্ক অবশ্যই আমরা বজায় রাখবো। একটা আশা করা যেতে পারে যে আসুন আমরা সবাই সেফ থেকে বাড়িতে থেকে আমরা এই কোভিড মহামারী মোকাবিলা করতে পারি, এই আশা কামনা করি। সর্বশেষে আমি সবাইকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও প্রীতি ভালোবাসা জানিয়ে আমি আমার বক্তব্য শেষ করছি। থ্যাংক ইউ ভেরি মাচ। থ্যাংক ইউ স্যার। থ্যাংক ইউ। বহুত বহুত ধন্যবাদ স্যার। और मेरे हमारे जितने भी पार्टिसिपेंट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप चैट बॉक्स में देख सकते हैं जो जो भी सर ने बंगाली में कहा उसका अंग्रेजी में अनुवाद आप चैट बॉक्स में देख सकते हैं। सो एक बार फिर से मैं आपका धन्यवाद देना चाहूंगा श्री मोहम्मद बाकी बिल्ला जी का, जिन्होंने अपने विचारों को हमारे सामने व्यक्त किया। अब ये समय होगा कि हम स्फीयर इंडिया की तरफ से एक शॉर्ट वीडियो देखेंगे और उसके बाद फिर हम अपने कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे। It's not, the audio is not coming. Zipa, can you please unmute yourself? You'll have to unmute yourself for the audio to work. थैंक यू स्पेयर इंडिया की टीम को इस बहुत
इस वीडियो के लिए और मैं आशा करता हूं कि हमारे पार्टिसिपेंट्स ने इस वीडियो से लाभ उठाया होगा। आइए हम अपने कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं। या क्या मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है? Yes. Yes. Audible? Yes, and is there anything you want to share? No, I would like to are all the participants done? The panelists? Yeah. We are progressing to the second round of discussion. Yes. So thank you, Mr. Manish Lal, for moderating the session very effectively. And a big thank you to all our esteemed panelists. Ashmita Bhai. Shrikanya, I believe we'll be going to the next round of discussions with the field leaders. Okay. Okay. Thank you. तो चलिए अपने कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं और एक सवाल से हम अपने कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे और इस सवाल को आप ध्यान से सुने और हमारे साथ जो हमारे आदरणीय पैनलिस्ट मेंबर्स जुड़े हुए हैं मैं चाहूंगा कि उसी सवाल को ध्यान में रखते हुए आप अपनी रिकमेंडेशंस को हमारे पार्टिसिपेंट्स को दें और मेरा ये भी निवेदन होगा आपसे कि जो समय आपको दिया गया है कि आप उस समय का ध्यान रखते हुए अपने विचारों को प्रस्तुत करें। सो जो सवाल है वो ये है कि आपने देखा होगा, हमने देखा अखबारों में, हमने टेलीविजन में भी कई बार इस बात को देखा कि खासकर कोविड पेशेंट्स कि जो पेशेंट कोविड से ग्रसित था और उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसके बरियल को लेकर बहुत सारी परेशानियां उठी, बहुत सारी ऑब्जेक्शंस उठते थे। सो और कई बार ऐसा भी हुआ कि कई जगह पे हमने इस बात को सुना है कि मारपीट भी हुई। तो इस विषय के ऊपर खासकर आप मेरा निवेदन जो हमारे धर्म गुरु हैं, जो हमारे पैनलिस्ट मेंबर हैं, मैं उनसे निवेदन करना चाहूंगा क्या सुझाव देना चाहते हैं अगर ऐसी स्थिति अगर हम देखते हैं तो हमारा क्या योगदान होना चाहिए, हम किस प्रकार से इस भेदभाव को या इस बैर की भावना को या इस इन बातों को कैसे दूर करें, तो वहां पे हमारा क्या योगदान होगा। और मैं आमंत्रित करना चाहूंगा वेनरेबल डॉक्टर अरुण ज्योति जी से कि वो अपने अपने विचारों को, अपने रिकमेंडेशन को हमारे साथियों को दें। Over to you, Dr. Arun Jyoti ji. Dr. Jyoti ji, क्या आप तक मेरी आवाज पहुंच रही है, क्या मुझे सुन सकते हैं? हेलो, यस यस श्रीकन्या जी बोलिए। आई थिंक किसी तकनीकी खराबी के कारण मुझे लगता है कि वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। डॉक्टर अरुण ज्योति जी प्लीज अनम्यूट योर माइक्रोफोन। वील सॉर्ट दैट विद डॉक्टर अरुण ज्योति। मनीष, वी कैन प्रोग्रेस फर्दर। यस। सो हमारे बीच में श्री मोहम्मद बाकी बिल्ला हल्दार जी हैं, तो मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगा हल्दार जी, आप कुछ अपने रिकमेंडेशंस को देना चाहेंगे हमारी सोसाइटी को, हमारे पार्टिसिपेंट्स को? হ্যাঁ, দেখুন, যেটা আমার যতদূর জানা আছে যে মানুষ যখন মারা যায়, বিশেষ করে হিন্দু কমিউনিটিও তারা তো সেটাকে দাহ করা পারেন শ্মশানে নিয়ে গিয়ে, আর এবং যারা মুসলমান ধর্মাবলম্বী বা খ্রিস্টান ধর্মাবলম্বী তারা সেটাকে দাফন করেন। তো যেটা বেসিক্যালি বলা যেতে পারে যে বৈজ্ঞানিক মত এটাই যে কোনো মানুষ যখন মারা যায়, মারা যাওয়ার পরে তার শরীরে কি দিন পরে শরীরের মধ্যে একটা পচন ধরে বা শরীর থেকে কিছু মানে ভাইরাসের একটা বাসা তৈরি হতে পারে, সে কারণে মুসলমানরা হয়তো এই ভাইরাস থেকে বাঁচার জন্য হয়তো সেটাকে দাফন করে, মাটির ভিতরে সেটাকে দাফন করে, আর হিন্দুরা সেটাকে পুড়িয়ে ফেলে। এটা বৈজ্ঞানিক মত বলে আমার ধারণা, আর এটাই সঠিক। তো সেক্ষেত্রে তো কোনোরকম আপত্তি করাটা আমার মনে হয় ভালো হবে না,
কারণ তো তার সঠিক একটা সিদ্ধান্তে তো আসতেই হবে। তো সেক্ষেত্রে দাফন দিলে আমার কোনো আপত্তি হয় না। তো সেক্ষেত্রে যারা পৌর সংস্থা আছে তাদেরকে কিন্তু একটু আগিয়ে আসতে হবে, তাদেরকে সহযোগিতা করতে হবে, এবং যারা ইমাম সাহেব বা যারা হাফেজ মাওলানা আছে তাদেরকে এই বিষয়ে কিন্তু জনগণকে একটু সজাগ করাতে হবে। আর যারা ধর্মীয় নেতা আছে হিন্দু কমিউনিটির মধ্যে তাদের কিন্তু এই ব্যাপারে কিন্তু জনগণকে একটু সজাগ করাতে হবে। কিন্তু এটা তো এভাবে তো একটা কাজ সমাধা করতেই হবে, যে তাদের দাফন করা হোক বা তাদেরকে দাহ করা হোক, তো সেটা একটু সাবধানতার সঙ্গে অবশ্যই করতে হবে। আর ভাইরাস তো আছেই থাকবে, পৃথিবীর জন্মলগ্ন থেকে ভাইরাস ছিল আর পৃথিবীর ধ্বংস হওয়া পর্যন্ত তো ভাইরাস থাকবে। সে ব্যাপারে আমাদের কিছুটা সজাগ থাকতে হবে, সচেতনতা অবলম্বন করতে হবে। তাই বলে কোনো রকম গন্ডগোল পাকানো বা কোনো রকম অশান্তি পাকানো বা এইসব তো গ্রহণযোগ্য বলে আমি মনে করি না। অবশ্যই আমার এখানে তো সেরকম কিছু হয় না যতদূর আমি জানি, তো এরকম সেরকম কিছু হলে অবশ্যই আমি তাদেরকে বুঝিয়ে বলবো যে ব্যাপারটা তো অবশ্যই দাহ করা বা দাফন করা অবশ্যই একটা সামাজিক কাজ, ধর্মীয় কাজ, অবশ্যই এই কাজে কিন্তু বাধা দেওয়াটা ঠিক হবে না বলে আমি মনে করি। थैंक यू। मैं निवेदन करना चाहूंगा हमारे श्री कन्या जी से कि अगर आप सर की बातों को अगर आप चैट बॉक्स में अनुवाद करके अगर आप लिख दें, ड्रॉप कर दें, ताकि हमारे पार्टिसिपेंट्स बातों को पढ़ सके कि उन्होंने किन बातों को हमारे सामने शेयर करी है। तो मैं एक बार फिर से रिपीट करूंगा हमारे पार्टिसिपेंट्स के लिए कि जिस विषय को हम बात कर रहे हैं वो ये है कि हमने देखा कि जो कोई व्यक्ति कोविड से पॉजिटिव हो गया तो उसे क्वारंटीन में रख दिया जाता है। हमने देखा कि अगर किसी की डेथ हो गई है तो जब का समय आता है तो बहुत सारी अड़चने आती है और समाज एक अलग नजरिए से इन लोगों को देखता है। और हम बातचीत कर रहे हैं कि कैसे हम समाज में ये जो भेदभाव की भावना है कोविड पेशेंट के प्रति या फिर उसकी मृत्यु के बाद जब उसे गाड़ने के लिए या जो भी सेरेमनी उसके लिए लगाया जाता है और फ्यूनरल के लिए लोगों का क्या नजरिया होता है और कैसे ये भेदभाव का नजरिया हम लोगों में से दूर कर सकते हैं, उसके बारे में हम कैसे लोगों को जागरूक कर सकते हैं। सो इसी विषय के ऊपर हम लोग चर्चा कर रहे हैं और मैं एक बार अनुरोध करूंगा हमारे सुमनापाल जी से कि अगर वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं तो आप अपने विचारों को रखें, आप अपने रिकमेंडेशन को हमें दें। या डॉक्टर अरुण ज्योति जी, डॉक्टर अरुण ज्योति मनीष, आई थिंक ही इज फेसिंग सम टेक्निकल डिफिकल्टी, डॉक्टर अरुण ज्योति, सो मे बी वी कैन रिक्वेस्ट अस्मिता बहन टू टेक अप द नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, श्योर, थैंक यू। चलिए हम लोग अपनी डिस्कशन में आगे बढ़ते हैं और एक और सवाल है जो मैं आप सबके सामने रखना चाहूँगा और मैं चाहूँगा कि आप अपने कमेंट्स को भी रख सकते हैं चैट बॉक्स में और इस सवाल के ऊपर अपने विचारों को रखने के लिए मैं निवेदन करना चाहूँगा ब्रह्म कुमारी अस्मिता बहन जी को कि वो अपने विचारों को हमारे सामने रखे, अपने रिकमेंडेशन दे। तो सवाल जो है वो बहुत ही अहम सवाल है या बहुत ही अहम विषय जिसके ऊपर हम उनके रिकमेंडेशंस को सुनेंगे कि कैसे अभी COVID-19 के समय हमारी जो जिम्मेदारी है वो क्या है, हम कैसे अपनी जिम्मेदारियों को पूरा कर सकते हैं, हम कैसे सकारात्मक विचारों को या सकारात्मक बातों को समाज में लोगों तक पहुंचा सकते हैं जिससे कि हम समाज को मजबूत करें, हम उसका सशक्तिकरण करें, ना कि हम उसे कमजोर करें। तो हमारी क्या जिम्मेदारी होगी, तो इन्हीं बातों के ऊपर हम निवेदन करेंगे ब्रह्म कुमारी अस्मिता बहन जी से कि वो अपने रिकमेंडेशंस को, अपने विचारों को हमारे साथ शेयर करें। ओवर टू यू ब्रह्म कुमारी अस्मिता बहन जी, ओवर टू यू। थैंक यू मनीष भाई जी। सबसे पहले हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये जानने की कि हम कहीं पर बीच में ऐसा कुछ ना करें
कि जिससे हमारे से दूसरों की तरफ ये बीमारी फैले। बहुत से लोग खुद हेल्दी होते हैं तो इसीलिए वो परवाह नहीं करते हो कि होगा भी तो कोई अरजानी, हम फाइट कर लेंगे। और खुद तो फाइट कर लोगे, कर भी लोगे अगर, पर अपने से दूसरों को जो ट्रांसमिट हो रहा है उसके लिए भी हम रिस्पॉन्सिबल हैं। हमारे से अगर किसी और को कोई भी तकलीफ होती है एट एनी लेवल, तो उसके लिए हम रिस्पॉन्सिबल हैं। अगर हम स्पिरिचुअलिटी की बात करें तो उसमें ये एक्सप्लेनेशन है उसका कि ये कर्म है, और कर्म मीन्स एवरी एक्शन हैज इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन। आपके कारण जो दूसरे को महसूस हो रहा है वो लौटकर आपके पास आना है। अगर आपके कारण किसी को तकलीफ होती है तो वो भी लौट के आएगी, अगर आप किसी को खुशी देते हैं तो वो भी लौट के आएगा। तो इसीलिए ये बहुत ध्यान रखें हम कि हमारे हम कैरियर ना बने, हम बीच में इंस्ट्रूमेंट ना बने और किसी को तकलीफ मिलने के। ये हमारी फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, वेदर इट इज दिस डिजीज और वेदर इट इज एनीथिंग। हम कभी कभी टेंशन लेके दूसरों को टेंशन दे देते हैं, तो ये भी एक प्रकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी समझनी है। दूसरा, जैसे हम देख रहे थे कि एक सोशली हम किसी को आउटकास्ट की तरह ट्रीट करने लगते हैं। मेरी जानकारी में ऐसे कई लोग हैं जिनको ये बीमारी हुई, तो उन्हें दूसरे लोग हेल्प तो करते थे कि खाना पहुंचाते थे या खाना बनाकर देते थे, लेकिन वो इस तरह से खाना उनकी तरफ फेंक देते थे तो वो हर्ट हो जाते थे। तो वो कहते थे कि मैं क्या अछूत हूँ क्या, मुझे इस प्रकार से आप क्यों दे रहे हैं। तो एक तो खुद की अंडरस्टैंडिंग हम समझें कि अछूत नहीं है, ये अछूत होने की बात नहीं है, ये आपके प्रति कोई डिस्क्रिमिनेटरी बिहेवियर नहीं है। ओके, दूसरा अपनी केयरफुल होने के लिए कर रहा है, और दूसरा व्यक्ति भी केयरफुल होते हुए भी रिस्पेक्टफुल हो सकते हैं। सो इट इज अ मैटर ऑफ गुड कम्युनिकेशन और पॉजिटिविटी। अपनी पॉजिटिविटी को मेंटेन करना, दूसरे को एनकरेज करना, ये एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल है जो एवरी इंडिविजुअल को इस समय करना जरूरी है, कि हम अपनी मन की शक्ति को बनाए रखें और दूसरे की भी मन की शक्ति को बढ़ाएं। इससे हमारे पॉकेट से कुछ नहीं जाएगा, हमें कुछ नहीं लूज करना है, वी हैव ओनली टू गेन। अगर हम दूसरे के अंदर थोड़ी खुशी ला रहे हैं, थोड़ा प्यार दे रहे हैं, थोड़ा इनकरेजमेंट दे रहे हैं, तो ये हमारे एक बहुत सुंदर ड्यूटी कही है, ये हमारा एक बहुत अच्छा रोल है जो हम इस समय प्ले कर सकते हैं। So inner hygiene and external hygiene, both is our responsibility. Thank you, Asmita ji. आपने कहा inner hygiene और external hygiene के बारे में, और बहुत सही बात आपने कही है। मुझे लगता है हमारे participants इस बात की ओर इस बात को बहुत अच्छी तरीके से relate कर सकते हैं अपने व्यक्तिगत जीवन से। अगर हम सकारात्मक हैं तो हम सकारात्मक की बातें करेंगे, अगर हम निराश हैं तो निराशा की बातें करेंगे। और ये हमारी जिम्मेदारी बनती है इस समय, खासकर जब हम देखते हैं सब तरफ पैंडेमिक की तरह ने लोगों को किस तरह से निराश किया है, परेशान किया है, और इस समय कैसे हम पॉजिटिव बातों को रखें, प्रेम के संदेश को हम बांटें, आशाओं से भरे हुए संदेशों को हम कैसे लोगों तक लेकर जाएं। तो थैंक यू मैडम, थैंक यू वेरी मच फॉर योर रिकमेंडेशंस। मैं इनवाइट करना चाहूंगा इन्हीं बातों के ऊपर अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए स्वामी शस्त्रानंदा जी को, कि आप भी कुछ बातों को हमारे पार्टिसिपेंट्स को बताएं। मनीष एक्चुअली अनफॉर्चुनेटली ही हैड सम अर्जेंट वर्क, सो ही हैड टू लीव। ओके, So, किसी कारणवश उन्हें किसी काम के लिए जाना पड़ा, तो वो हमारे साथ नहीं है, अभी कॉल में नहीं जुड़े हुए हैं। ओके, सो फ्रेंड्स, आप अपने क्वेश्चंस को, अपने सजेशन रिकमेंडेशंस को आप चैट बॉक्स में रख सकते हैं। यू कैन ड्रॉप इन योर सजेशंस, रिकमेंडेशंस, योर क्वेश्चंस, और हम कोशिश करेंगे कि हम उसका उत्तर आप तक पहुँचा सकें। एंड आई थिंक आई शुड
I should invite Ms. Shri Kanya ji. Is there anything that that I've left? You want to fill the gap, or is it, or we can straight away go for joint appeal by faith leaders? Manish ji, can you request Dr. Arun Jyoti also to take up a question? I think he's back to. Okay. Yes. Yes, I can see him. Dr. Saab, welcome back, Dr. Saab. So, friends, अगर आपके कोई सवाल है, आप प्लीज अपने सवालों को चैट बॉक्स में ड्रॉप करिए. और हमारे बीच में डॉक्टर अरुण ज्योति जी हैं, हम उनसे निवेदन करेंगे कि आपके सवालों का उत्तर आप तक पहुंचा सके. Dr. Arun Jyoti ji, any final words of recommendation, remarks that you want to give to our participants? Aapki taraf se koi aakhri sujhav, koi recommendation, aisi baatein jo aap hamare participants ko dena chahte hain before we close this meeting. Yeh to bilkul hamara main har speaker ko nahi sun paya due to my another meeting. लेकिन मैंने बाकी बिल्ला साहब का सुना, मैंने हमारा सुमनपाल भिक्षु, डॉक्टर सुमनपाल भिक्षु को सुना, मैंने हमारा अस्मिता ब्रह्म कुमारी जी को सुना, और हमारा इसके पहले हमारा स्वामी जी को सुना, इसके बाद नहीं सुन पाया. लेकिन जो बात है, अभी तो कोरोना का क्या क्या करना है, क्या क्या तरीका है, हम लोग का क्या करना चाहिए कोरोना से रक्षा के लिए, कोरोना संक्रमित होगा तो इससे प्रतिरोध करने के लिए, नेगेटिव होने के लिए क्या क्या करना है, तो आप लोग ये जो जो हमारे व्यूअर्स है, जो जो दर्शक है, हमारा साथ जुड़ा है, सब तो जानता है. लेकिन ये एक साथ बात है, हम लोग का अभी एक बात चल रहा सोशल डिस्टेंस. ये कभी सोशल डिस्टेंस नहीं होगा. आप देखिए, ये फिजिकल डिस्टेंस के बारे में ज्यादा बोलना पड़ेगा. सोशल डिस्टेंस अभी अभी हमारे प्रमुख कुमार जी ने जैसे बोला, सोशल डिस्टेंस से क्या होता, हम लोग का अलग हो जाता, सामाजिक अलग हो जाता, लेकिन अलग नहीं. ये तो साफ बात है, ब्रह्मा जी जैसे बोला, हम लोग का ये हर काम का एक रिएक्शन होता, इसका एक नेगेटिव है, एक पॉजिटिव है. कोरोना का एक नेगेटिव है, एक पॉजिटिव है. नेगेटिव क्या है, वो हम लोग का संक्रमित होता बहुत आदमी, मोर देन 3-4 लाख आदमी, इससे ज्यादा भी होता था, हम लोग का आम से फैल गया हर पूरा दुनिया में. तो ये तो नेगेटिव है, और बहुत आदमी इसके लेकर अभी अस्पताल में है, क्वारंटाइन में है, आइसोलेशन में है. हम सबका सुख कामना कर रहा, सबका निरोग कामना कर रहा. लेकिन इसका साथ साथ इसका पॉजिटिव है, वो पॉजिटिव है. देखिए, आज स्पेयर इंडिया, आज वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, आज यूनेस्को, ये हम सबका, सब धर्मगुरु का सर पे, ऑल पे का एक कट्टा कर दिया. स्पेयर ये जो अभी ये मीटिंग चल रहा, सबको एक कट्टा कर दिया. हो सकता बहुत हम लोग दूसरा के बारे में नहीं जानता, बुद्धिज्म के बारे में, बौद्ध भिक्षु के बारे में, बौद्ध भिक्षु के बारे में कोई नहीं जानता. हो सकता हमारे ब्रह्म कुमारी के बारे में नहीं जानता. हम लोग हिंदू मुस्लिम दोनों आशा से जानता, लेकिन बाहर और दूसरा को नहीं जानता. लेकिन अभी ये कोविड का सिचुएशन में हम लोग बहुत वर्चुअल मीटिंग किया, जैसे हम लोग हर धर्म गुरु का एक साथ मिला, और इसका साथ साथ हम लोग हर पेथ को, हर रिलीजन के आत्मीय को, हम लोग ये संस्था जो हम लोग बंगाल में हो, वेस्ट बंगाल में हो, हम लोग सोचता हम लोग बंगाली हो, हम लोग जो इंडिया में होता हम लोग इंडियन हो, तो हम लोग एक दूसरे को मदद करना, उनका हेल्प करना, ये हम लोग का एक तरीका हो गया. जैसे ये कोविड का पेंडेमिक टाइम में, ये हम लोग का बंगाल में आप लोग जानता अम्पन साइक्लोन हुआ, अम्पन साइक्लोन का लेकर बहुत आदमी परेशान था, गड़बड़ी नहीं टूट गया, तो बहुत आदमी प्रश्न. ये टाइम में हम लोग बहुत बहुत रिलीफ दिया, और रिलीफ देने का टाइम में हम लोग जैसे हम लोग ब्लड देने के लिए, हम लोग ये नहीं सोचता वो ब्लड हिंदू का है, वो ब्लड मुस्लिम का है, हिंदू बुद्धिस्ट का है. ऐसे हम लोग जब रिलीफ दिया, वो रिलीफ में हमने नहीं सोचा ये कोई हिंदू है, क्रिश्चियन है, जैन है, बुद्धिस्ट है, मुस्लिम है, ये नहीं. हम लोग का सबका साथ मिल गया, ये कोविड हम लोग का मिला भी दिया, ये एक पॉजिटिव है. तो हम लोग हर चीज में जो साथ साथ में होता, जो धार्मिक आत्मीय होता, जो ये धार्मिक आत्मीय लोग क्या करता, हर चीज में एक पॉजिटिवनेस मांगता, एक पॉजिटिवनेस सर्च करता.
ये पॉजिटिव हम लोग का ये एनवायरमेंट हम लोग का तैयार करना है जो हम लोग का यंग जनरेशन है ये तो रियल टाइम है दूसरों को मदद करना पॉजिटिवनेस हम लोग का लेने के लिए और अपना को रक्षा करने के लिए हम लोग का जो बैड माइंडेड होता कोई बैड थिंकिंग आता वो बैड थिंकिंग को रोकने के लिए उससे हम लोग का बचने के लिए हम लोग का जो है वो धार्मिक पथ आप मुस्लिम है तो आप अल कुरान अल हदीस मानो आप हिंदू है तो आप गीता को फॉलो करो ये श्री चैतन्य को फॉलो करो स्वामी विवेकानंद को फॉलो करो आप बुद्धिस्ट हो तो आप होली त्रिपिटक को मानो भगवान बुद्ध को शिक्षा को मानो तो ये मानने से हम लोग का एक पॉजिटिवनेस आता और इसका साथ साथ ये माइंड को रुकने के लिए ये तो साथ बात है हम लोग माइंड का सर्वेंट हो हम लोग बहुत आदमी 99.9% आदमी हम लोग हर धर्म का हो सकता लेकिन वी आर सर्वेंट ऑफ द माइंड दैट्स व्हाई हम लोग इतना बाजे काम इतना बाजे सोच इतना बाजे टॉकिंग करता इसलिए हम लोग का क्या करना पड़ेगा हम लोग का ये पॉजिटिवनेस लेने के लिए हम लोग का यह करना पड़ेगा मेडिटेशन करना पड़ेगा ये बाजे सोच से बचने के लिए मेडिटेशन का जरूरत है जिक्र का जरूरत है ध्यान का जरूरत है विदाउट मेडिटेशन आप अपना अर्थात माइंड ऑफ सर्वेंट बन नहीं सकता ये जो यंग जनरेशन है हमारे अभी हमारा साथ हम सबको रिक्वेस्ट करूंगा हर दिन कोशिश करो अर्थात नीचे उतना का साथ साथ सबका मंगल कामना करो सबका मंगल हम लोग जो बुद्धिस्ट है हम लोग बोलता पाली भाषा में सभ्य सत्ता सुखिता हुंतु ऑल लिविंग बींग्स बी हैप्पी नॉट ह्यूमन बींग्स ऑल लिविंग बींग्स बी हैप्पी ये सबका मंगल कामना करता हम लोग सुबह उठने से और जब नित जाता तब भी हम लोग ये मेडिटेशन करके ये ध्यान ये तप करके हम लोग सो जाता इसलिए इसके साथ साथ हम लोग का क्या जानता हम लोग का प्यार जन्मता दूसरे का हमका प्यार बांटने का एक मौका मिलता ये दूसरा आदमी नहीं जानता लेकिन हम उनका मंगल कामना करता वो मंगल में कोई हमारा अपना आदमी नहीं है जो अहम है अमित्व है अपना नहीं आई नहीं है इगो नहीं है हम लोग क्या सोचता सबका मंगल हो सबका मीन्स अरे हिंदू है मुस्लिम है जैन है हर धर्म है और ओनली आदमी नहीं है एनिमल भी अर्थात ये जंतु जानवर भी हमारा साथ ये सबका मंगल कामना कर रहा ये एक पॉजिटिव भावना ये हम लोग का सोचना चाहिए एक दो मिनट पॉजिटिव भावना सुबह और शाम आना से हमारा दिल मन माइंड फ्रेश हो जाता ये फ्रेशनेस हम लोग का जरूरत है ग्रीनरी हम लोग का जरूरत है मन में कौन क्या कर रहा कौन क्या बोल रहा क्यों क्या सोच रहा ये नहीं ये छोड़ दो हम लोग को यह करना पड़ेगा जो हम लोग का ग्रीनरी रहना पड़ेगा ग्रीन फ्रेश ये फ्रेशनेस हम लोग का जरूरत है यंग जनरेशन को और हमारा स्वामी विवेकानंद को जी हमारा स्वामी जी है उन्होंने पता बोला नंदपुर मिशन का लेकिन रामकृष्ण जी स्वामी विवेकानंद को जब दीक्षा दिया तो उन्होंने बोला हम बहुत फॉलो करता इसलिए आप लोग को बोल रहा उन्होंने जब दीक्षा ले रहा स्वामी जी तब स्वामी हमारा श्री श्री रामकृष्ण जी ने बोला नरेन जन्मेसिस जकन एक दाग कटे जाओ जन्म जब लिया एक दाग कट के जाओ बाबा तो ये दाग या जो यंग जनरेशन है आप लोग कट सकता हम तो यह सोचता स्वामी विवेकानंद जैसे हमारा हिंदू धर्म को हमारा भारतीय यूनिटी को भारतीय संस्कृति को अमेरिका शिकागो संबल में पहुंचाया जैसे एक रामकृष्ण मिशन प्रतिष्ठा करके हर जनरेशन को शिक्षा दिया ऐसे हम लोग काम कर सकता जे हम लोग जब हम लोग मानव जन्म लिया कोई मुस्लिम लिया बुद्धिस्ट हुआ हिंदू हुआ ये बात नहीं है हम आत्मी है ये आत्मी बन के हम लोग ये काम करना पड़ेगा ये सोशल काम करना पड़ेगा दूसरों को मदद करना पड़ेगा परोपकार करना पड़ेगा जैसे हर आदमी को एक उदाहरण बन सकता एक उदाहरण हम लोग का बनना पड़ेगा ये कोविड में हम लोग का ये काम करना बहुत मौका है हम लोग एक सन्यासी हो कितना काम कर रहा कोविड पॉजिटिव होने के बाद भी हम लोग लास्ट अर्थात 24 अक्टूबर हम नेगेटिव हुआ 29 अक्टूबर में मैंने 100 स्टूडेंट को फेलिसिट किया 1000 रुपया करके उन लोग का हम लोग मदद किया जो इस साल माध्यम उत्सव ने पास किया तो कर सकता हम लोग जब आप सब सोचोगे तो अच्छा बाप ना अनोगे दिल में तब आप काम कर सकता ये पॉजिटिव आई कैन डू ऑलवेज थिंक आई कैन डू कोविड पॉजिटिव हुआ ये सोचो जो आई कैन डू टू रिकवरी ऑलवेज पॉजिटिवनेस दिल में रखो दिल में जब पॉजिटिवनेस आपको आएगा तब आप हर काम में कामयाब होगा ये हमारा प्राइम मिनिस्टर भी बहुत बार बोला ये हमारा
चीफ मिनिस्टर बंगाल का चीफ मिनिस्टर ज्यादा टाइम बोला कि काम करो, काम करना पड़ेगा, मोबाइल में अथवा नेट गार्ड के दूसरा देखने से टाइम वेस्ट करने का कोई जरूरत नहीं है, जितना टाइम मिला पढ़ो। अब लोग तो अभी तो हम लोग किताब भी नहीं पढ़ता, अभी तो टाइम ज्यादा से ज्यादा टाइम मोबाइल में चल जाता, लेकिन मोबाइल में भी किताब पढ़ो, पढ़ना जरूरत है, जितना पढ़ोगे इतना सीखोगे। हम लोग तो अभी तो कुछ नहीं जानता, तो इसलिए हम लोग को सीखना पड़ेगा हर टाइम से। तो टाइम को काम में लगाओ और पॉजिटिव एनर्जी में चलो। देखो भाई, सबका साथ सबका विकास बिल्कुल होगा, पहले अपना का विकास करना पड़ेगा। अपना का विकास करने के लिए एक शुद्ध काम, हम लोग को शुद्ध जीवन जरूरत है, परिशुद्ध जीवन जरूरत है, एक प्योर लाइफ हम लोग का मेंटेन करना पड़ेगा। ये जित जो जित जिन धर्म में है हो सके उसका धर्म फॉलो, धर्म फॉलो करो, दूसरा का धर्म फॉलो करने का जरूरत नहीं है। ये आप मुस्लिम है तो मुस्लिम धर्म इस्लाम धर्म फॉलो करो, आप हिंदू है तो हिंदू धर्म फॉलो करो, आप बुद्धिस्ट हो आप बुद्धिस्ट धर्म फॉलो करूंगा। भगवान बुद्ध ने ये प्योर लाइफ के लिए फर्स्ट रूल भी बताया, लेकिन टाइम तो अभी तो ज्यादा हो जा रहा है मनीष जी, टाइम तो ज्यादा हो रहा है ना मनीष जी। जी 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 जी, समय का हमें ध्यान रखना है। ठीक है, मैं खत्म कर रहा। तो ये बात है, हमारा बुद्धिज्म में ये पांच रूल हम लोग बुद्धिस्ट का मानना पड़ता। फर्स्ट वन, डोंट किल एनी लिविंग बींग्स, यू लव टू ऑल। नंबर टू, यू डोंट स्टीलिंग एनीथिंग बट योर जेनरसिटी यू नीडेड, यू डोनेट टू समथिंग फॉर अदर्स। यू don't go sexual misconduct, please maintain your social family life to the with the religious path. You don't tell a lie, always try to amara barmoko ji ne bola jab hum log mask pinta tab hum log baat karne ka time mein ata sochta kam baat karna, zyada baat nahi karna, jo jo nahi unhe nahi karna, ye hum log ka kaam hai. Aur iska sath sath don't take any intoxicant, koi nasha nahi lena, shuddha sundar jeevan japan karna। ये पांच रूल हमारा भगवान बुद्ध ने हम लोग का मेंटेन करने के लिए दिया। ये भिक्षु के लिए नहीं, ये जो डिवोटी है, जो बुद्धिस्ट जनरल आदमी है, उन लोग के लिए। हम लोग का तो बहुत रूल है, लेकिन ये रूल से क्या होता है, परिशुद्ध जीवन आता हम लोग का आता। हम दूसरों को मदद करूंगा, किसी को हम टॉर्चर नहीं करूंगा। हमारा जो बहन है, हमारा जो मामी है, हमारा इसका रक्षा करने के लिए हम लोग का मौका मिल जाता है, उनका रक्षा करने के लिए हम लोग का तरीका आता। हम लोग कोई झूठ नहीं बोलूंगा, हम लोग कोई नशा नहीं लूंगा, इससे हम लोग का एक पॉजिटिव एनर्जी आता। हर धर्म में है, आप लोग धर्म का पाथ फॉलो करो और ध्यान करो और ऑलवेज पॉजिटिवनेस रखो। पॉजिटिव ध्यान में बहुत कुछ मिलता, ये है धार्मिक शक्ति। आप लोग का सबका शुभकामना, सबका मंगल हो। स्पेयर इंडिया का साथ जुड़ा हुआ सबको और हमारा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को और यूनेस्को को मेरा शुभकामना है। हम लोग सब हम लोग का धर्म गुरु का आशीर्वाद से हम लोग सब ये कोविड से जल्दी से जल्दी अतर हम लोग मुक्त होंगे, ये हमारा प्रार्थना है। बाबा तो सब मंगल। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर अरुण ज्योति जी का, बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं आगे का समय श्री कन्या जी को देने से पहले, जितने भी हमारे धर्म गुरु हमारे साथ जुड़े और अपने इंस्पायरिंग वचनों को जो हमारे साथ उन्होंने बांटा और जो बहुत ही गंभीर जानकारी और जो उन्होंने हमारे साथ शेयर करी, उनके लिए मैं आप सबों का बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ, धन्यवाद देना चाहता हूँ स्पेयर इंडिया के साथ जुड़ने के लिए, इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। और मैं आशा करता हूँ हमारे पार्टिसिपेंट्स ने आज इसका लाभ उठाया होगा। सो थैंक यू वेरी मच वेरी मच। ओवर टू यू श्री कन्या जी, ओवर टू यू। थैंक यू सो मच मिस्टर मनीष लाल जी फॉर मॉडरेटिंग द सेशन सो इफेक्टिवली, एंड अ बिग थैंक यू टू ऑल आवर एस्टीम्ड पैनलिस्ट्स, अश्मिता बहन, डॉक्टर अरुण ज्योति भिक्खू, सुमानो पॉल जी, मिस्टर बगबिल्ला जी, एंड ऑल्सो स्वामी शास्त्रजी नंदा जी। सो योर वर्ड्स हैव ट्रूली बीन इंस्पायरिंग एंड वी आर सर्टेन दैट ऑल आर ऑडियंस मेंबर्स हैव अ लॉट टू टेक अवे फ्रॉम दिस सेशन टुडे, एंड द इन्वॉल्वमेंट ऑफ फेथ लीडर्स इन कॉम्बैटिंग अगेंस्ट COVID-19 certainly encourages and assures us of effective methods being undertaken at the state level by different faith communities. With this, I would like to take the opportunity to release the joint appeal, which is signed by Sphere India along with the joint signatories, who were also the speakers for today's session. What this appeal states is not to discriminate or stigmatize anyone affected by COVID-19, we should refrain from any public gatherings amidst the festivities. We hope that everyone looks after the well-being of their loved ones.
and not be complacent towards the guidelines laid by the government in various health organizations and departments. We must use this time to reflect on ourselves and be dutiful citizens of the society. And would like to once again thank Dr. Ritu Chauhan for sharing a lot of essential advices through her expertise. And would also like to thank World Vision India for all their support and Mr. Manish Lal for making the session meaningful. Thank you, sir. Would also would like to thank USAID for all their support. Would like to inform our panelists that we would be releasing a press note both in English and in Bengali, and we'll share the same shortly with you post the session. And once again, we apologize for not being able to live stream it on YouTube due to some technical glitch. But we will be doing it shortly by today so that you can share it with your followers and community members. And once again, a big thank you to all our participants. We intend to take this discussion at grassroots level within the state of West Bengal. A big thank you to Sphere India for all their support for working behind the scenes. And thank you, everybody. Stay safe and stay healthy. Thank you.